الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے پاک نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. خوش آمدید. اور ہمیشہ کی طرح یہی دعا امید اور یقین کہ آپ جہاں ہوں گے خیر خیریت سے ہوں گے, زندگی کو انجوائے کر رہے ہوں گے, موسم کو انجوائے کر رہے ہوں گے, اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے پیاروں کے ساتھ, اپنوں کے ساتھ خوشیوں بھرے لمحات کو چیریش کر رہے ہوں گے. یہ دل سے دعا نکلتی ہے. خواتین حضرات, برانچ ایٹ ہوم ونس اگین. اور ہمیشہ کی طرح یہی کہوں گی کہ فیس بک کے اوپر ہم ہوں گے لائیو, آپ کے میسیجز بھی شامل ہو سکتے ہیں, ہوں گے اگر آپ آبویسلی میسیجز کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ تھینک یو سو مچ فار دا پازیٹیو فیڈ بیک. پورے ہفتے ہمیں جو ہے میسیجز آتے رہتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کے پروگرام کو سراہنے کے لیے, پسند کرنے کے لیے اور سجیشنز بھی آپ کی سر آنکھوں پہ. اچھا جی, اگین آج کے مہمان, کیونکہ مارچ کا مہینہ آپ کو معلوم ہے, تو ہم مارچ کے مہینے میں خاص طور پہ 23 مارچ کی وجہ سے, کل 23 مارچ کی اسپیشل آپ نے پروگرامنگ بھی دیکھی آبویسلی, لیکن وہ پاکستانیت کا جو جذبہ ہوتا ہے, پیٹریوٹزم کا جذبہ اپنے عروج پہ ہوتا ہے, تو آج بھی کچھ ایسی مہمان شخصیات خاص طور پہ ہم نے بلائی ہیں جن سے پاکستان کے حوالے سے بات کی جائے گی, ان کے کام کے حوالے سے بات کی جائے گی. لیکن ان کا تعارف کرانے سے پہلے ہم رائٹ جانے کچن کی طرف بڑھیں گے. اور ہماری بڑی پیاری سی شیف جو ہے موجود ہے جی, فرح زاہد. السلام علیکم. سلام فرح, کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ بتائیں؟ بالکل ٹھیک, اللہ کا شکر. تھینک یو سو مچ. اچھا جی, آج کیا ہونے والا ہے؟ ویل, ہم ڈفرینٹ چیزیں بنائیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو ڈرنک سرو کریں گے, اس کے بعد پھر آپ کو سنیکس. بالکل صحیح. اور جوس جو ہے فریش ہونا چاہیے, کیونکہ موسم میں بہت سارے ایسے پھل آئے ہوئے, اسٹرابیری بھی ہے, اورنجز بھی ہے, تو کس کا کون سا جوس بنائیں گے؟ اورنج جوس. اورنج جوس خود بنائیں گی؟ ہاں جی. اچھا, اوکے, آل دا بیسٹ. تو پہلے ہم جوس سرو کریں گے, باقی سنیکس بعد میں. تو اچھا جی, کچن کے کاؤنٹر پہ مجھے ساتھ ہی ساتھ صوفی صفون نظر آ رہا ہے. خواتین کے ساتھ برتنوں کی بہترین صفائی کے لیے صوفی صفون ڈش واشنگ بار پاؤڈر اور لکوڈ کا استعمال کریں. اوکے, ناؤ پہلی مہمان شخصیت, ان کو آپ 70s کے وقت سے دیکھ رہے ہیں, یعنی پاکستان ٹیلی ویژن نیٹورک کا ایک ایسا ایسٹ, میں کہوں گی ہماری شو بز انڈسٹری کا ایک ایسا ایسٹ جو شروع کے وقت سے آپ لوگوں کے ساتھ ہے, آپ لوگوں کے لیے فیملی ممبر کی حیثیت یہ رکھتے ہیں. پروڈکشن بھی کی, ایکٹنگ بھی کی, ہی از اے رائٹر ایز ویل اینڈ واٹ ناٹ, اینڈ دا ایور ینگ, دا ایور چارمنگ. وقت کے ساتھ ساتھ اور زیادہ ینگ ہوتے جا رہے ہیں, بڑے کیریکٹرز ڈفرنٹ انداز میں کیے, دھیمے مزاج کے بھی کیے, گرجتے برستے بھی کیے, ذرا فلمس بھی آبویسلی کی, لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک اور مجھے بہت اچھی بات لگتی ہے جو مجھے اپنے سینئر سے دیکھنے کو, سیکھنے کو ملتی ہے, لرن کرنے کو ملتی ہے, کہ وہی اگین وہ جو عاجزی ہے, اینڈ جو آپ ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں, جو ہمبل نیس, اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ایسے لوگوں کے اوپر ہوتا ہے. تو لیٹس ویلکم, کراچی, لاہور, پورے پاکستان میں ٹریول کرتے رہتے ہیں کام کی وجہ سے, لیٹس ویلکم انور اقبال صاحب. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ پلیز آئیے. تھینک یو سو مچ. آپ پتلے بہت زیادہ ہوتے جا رہے ہیں, ماشاء اللہ. جیسے جیسے کردار ملیں گے میں اسی حساب سے ڈھلتا چلا جاؤں. نہیں, لیکن ایسا کون سا کیریکٹر؟ پلیز بیٹھے. یہ بڑا زبردست کیریکٹر میں کر رہا ہوں. ہاں, اور یہ کتنا ویٹ لوز کیا ہے آپ نے؟ میں نے 10 10 kg, وہی میں پریشان. نہیں, لیکن لگ ایسے آپ کے کندھوں سے رہا ہے کہ دیٹ یو لوس, ماشاء اللہ, ویری نائس. نہیں, میں پھر آپ سے پوچھوں گی روٹین, کیونکہ ہمارا تو 1 kg نہ ہو, پاؤنڈ تو دور کے بعد. اچھا جی, باقی گیسٹ کو بھی بلائیں گے. اچھا جی, جس طرح کا بتین ہو جاتا, میں نے ابھی پروگرام کے انٹرو میں کہا کہ پاکستانیت کا جذبہ خاص طور پہ مارچ کے مہینے میں 23 مارچ کی وجہ سے, 14 اگست اور ایسے جب ڈیز آتے ہیں جس میں ہم اپنے ملک کو سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں, ملک کی آزادی کو سیلیبریٹ کرے تھے, تو ملی نغموں کا ہمیشہ سے ایک بڑا اہم کردار رہا ہے ہمیں موٹیویٹ کرنے کے لیے, انکریج کرنے کے لیے. اور میری یہ جو مہمان شخصیت ہے, ہی از ون آف دا مینٹورز, ون آف دا ٹیچرز, اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا, ون آف دا لیونگ لیجنڈز, کے جن کا ایک بڑا اہم کردار رہا ہے ایسے ہی موٹیویشنل سانگس, ایسے ہی ملی نغمے اور گیت پیش کرنے کے لیے. اور پی ٹی وی پہ خاص طور پہ جب ان کے گائے ہوئے ملی نغمے اور گیت نشر کیا جاتے تھے اور جاتے ہیں, تو ایک دم سے وہ جو اسپرٹ ہے وہ اور زیادہ عروج پہ آ جایا کرتی تھی. تو ہم نے سوچا کہ آج ذرا کچھ گپ شپ ان سے کی جائے. تو لیٹس ویلکم جی محمد ابراہیم صاحب. السلام علیکم, پلیز آئیے. کیسے ہیں آپ؟ پلیز آئیے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ.
इब्राहिम साहब सर, आपका बहुत जिक्र सुना था हम बचपन से और वाकई में सुनते आ रहे हैं आपके मिली नग में, लेकिन आज पहली मरतबा मुलाकात हो रही है, बहुत खुशी हो। प्लीज बैठिए। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, जल्दी से अगले मेहमान को भी बुलाएंगे जी। प्राइड ऑफ पाकिस्तान में कहूँ तो गलत नहीं होगा, ही इज वन ऑफ द एम्बेसडर्स। जब आप किसी भी शोबे से खासतौर पर ताल्लुक रखते हैं और पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान को अपने शोबे में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो आप एम्बेसडर होते हैं अपने मुल्क को और अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। तो ये जो मेरी मेहमान शख्सियत है, ही इज एन इंटरनेशनल स्टार और हीरो है, क्रिकेट की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम, और बहुत सा काम किया, बहुत सी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, पीएसएल में भी लाहौर कलंदर को रिप्रेजेंट किया, बहुत कुछ, पाकिस्तान की नेशनल टीम को तो रिप्रेजेंट किया ही किया, और एशिया कप में जो 2012 का जो एशिया कप था ढाका के अंदर, इनकी बड़ी अहम कॉन्ट्रीब्यूशन थी उस कप को जितवाने में। और हमेशा से अब बोलिंग का एक बहुत बड़ा नाम, और हमेशा से लास्ट ओवर, ये मैंने देख के इसलिए कहा कि मैं गलत ना लफ्ज कोई बोलूं, लास्ट ओवर स्पेशलिस्ट है। अब ये क्यों कहा इनको जाता है आप सबको मालूम तो हो गया होगा कि कौन है। लेट्स वेलकम एजाज चीमा साहब। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू एजाज? प्लीज बैठिए। थैंक यू सो मच। लास्ट ओवर स्पेशलिस्ट प्लीज बैठिएगा, वो बड़ा भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, और मैं कामयाब रहा हूँ। बहुत खुश असलूबी और जिम्मेदारी के साथ आप उसको निभाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अगले मेहमान को भी बुलाऊंगी। अगेन मेहमान नहीं है, पीटीवी के साथ गहरी एसोसिएशन तो है ही है, ब्रंच एट होम में भी पहले भी आ चुकी है, तो हमने सोचा आज की प्रोग्रामिंग की मुनासबत से इनको जरूर बुलाया जाए। वन ऑफ द प्योर वॉइस भी है, आरिफाना कलाम और सूफियाना कलाम और मिली नगमों की भी बात की जाए, बड़ी उमदगी के साथ लाइव परफॉर्म करती है। लेट्स वेलकम ज़बीना आसिफ। कैसी हैं आप? प्लीज बैठे जमीना। थैंक यू सो मच जी। एजाज थोड़ा सा आपको एडजस्ट, चलिए बस ठीक है, थैंक यू। अच्छा जी, थोड़ी सी जरा ना वो करनी पड़ती है एडजस्टमेंट। अच्छा जी, अगली मेहमान को बुलाएंगे जी। शी इज चार्मिंग, शी इज बबली, शी इज ब्यूटिफुल, एंड प्राइवेट चैनल के ऊपर बहुत सारा काम कर रही है, एक्टिंग के अंदर अब काम करना तो शुरू किया है, लेकिन इस दौर के अंदर कितनी मुश्किल का सामना हो रहा है ये भी इनसे जानेंगे। सो लेट्स वेलकम शिजा खान। अल्लाह का शुक्र, थैंक यू सो मच। और शिजा, आपके बारे में अगर मैं कहूँ कि आप बहुत यंग हैं तो बिल्कुल गलत नहीं होगा, क्यों अंदर साहब? अच्छा, कुछ लोग कहते हैं ना हम बहुत छोटे हैं, तो जरा यकीन करना मुश्किल होता है। अच्छा जी सर, अब इतने सारे गेस्ट में शुरुआत चले आपसे, समय करूँगी अंदर, तो जिंदगी का सफर कैसा गुजर है 70s से? बहुत मैं अपनी किताब जिंदगी की जब औराक पलटता हूँ तो मुझे वो दिन शिद्दत से याद आते हैं जब मेरे पीछे टेलीविजन के प्रोड्यूसर्स मुझे हंट करने के लिए पहुंचा करते थे यूनिवर्सिटी जब मैं पढ़ रहा कि साहब आपको हम लेना चाह रहे हैं अपने प्लेस में। मेरे कुछ जहन में कुछ और था, मैं कुछ और करना चाह रहा था, अपने मुल्क का नाम बाहर जाकर रोशन करना, तो मैं आई वॉज नॉट इंटरेस्टेड टेलीविजन पे, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो मैंने अच्छा नहीं किया था रिफ्यूज कर। लेकिन फातिमा सरैया बजिया जो हमारी माँ भी थी, बहन भी थी, दोस्त भी थी, उनको मैं रिफ्यूज किया। जो शमा से पहले एक आबर आई ने मेरा सोलो प्ले था, ठीक है, उसमें बलोच सरदार का कैरेक्टर था, उन्हें जब पता चला कि मैं बलोच हूँ, और तो उनका बेटा हमें तो एग्जैक्टली तुम चाहिए बस, मैं कुछ नहीं जाना। मैंने कहा बाबा कैसे इजाजत नहीं देंगे मेरे बारे से, कहना वो मेरा काम है, छोड़ दीजिए। अच्छा, हमने बड़ी बड़ी लड़कियों के अब्बाओं से इजाजत दे ली तो, तो मगर वो फिर आखिरी वक्त में कहती रही कि अनवर के अब्बा से मुझे दुगनी मेहनत करनी पड़ी थी अनवर को देने। अच्छा, यानी इतनी? अच्छा, ओके। हाँ, अब्बा नहीं चाहते थे कि मैं चले, वो बहुत बड़े पॉलिटिशियन बिजनेसमैन थे, वो चाहते थे उन्हीं की फील्ड में, हर बाप यही चाहता है कि मेरा बच्चा मुझ जैसा बन जाए। सही, अब बच्चे में जो सलाहियतें होती हैं वो तो अल्लाह को पता होता है। सही है, तो बस वो फिर खुदा से करना क्या हुआ, वो प्ले मेरा हिट हुआ, उसके फौरन बाद एक सीरियल आई मेरी क्षमा। क्षमा उन सीरियलों में से है एक पाकिस्तान की, जिस पर सुना है कि सड़कें वर्कें जो थी वो वीरान हो जाती थी, ऐसी वैसी वीरान होती थी, और वाकई में ये जुमला महावरतन नहीं इस्तेमाल किया जाता, असल मानों में, सही मानों में। उसके बाद फिर पलट के देखने का मौका नहीं मिला, फिर ये 42 साल से ये काम जो है मेरा जारी। मैं एक क्लैप क्यों करना चाहूंगी इसलिए, क्योंकि
मतलब कहना आसान है लेकिन माशाल्लाह 70 से एंड यू लुक यंग एंड फ्रेश नजर स्क्रीन पे आते हैं. जो भी किरदार करते हैं बड़ी खूबसूरती के साथ करते हैं कि वो हर किरदार में आप जान डाल देते हैं. इफ्रेंड साहब आपके बारे में मैं क्या कहूँ, इतनी कॉन्ट्रीब्यूशन आपके तो मिली नगमे में, आपके गाए हुए गीत जब पीटीवी की स्क्रीन की जीनत बना करते थे और हैं, तो बस फिर और कुछ करने को दिल नहीं करता था. वो जो पेट्रियोटिज्म की स्पिरिट है उसको आप ऐसे अरूज पे, तो जिम्मेदारी भी ऑब्वियसली होती है वक्त के साथ साथ और बढ़ जाती है, लोगों की तवक्कुआत बढ़ जाती है. बिल्कुल बढ़ जाती है. देखिए कोई भी काम हो जब आप अपने काम की इज्जत करेंगे ना, दिल की गहराई से उसकी इज्जत करेंगे तो हमेशा, बड़े कहते हैं हमेशा काम आपको इज्जत दिलाए. और आप यकीन कीजिएगा दुनिया में जाना होता है अल्हम्दुलिल्लाह, जब एंड होता है और फैमिलीज आके जब दुआएं देती हैं तो बेख्तियार रोना आता है, मतलब आंसू बहने लगते हैं. और ये दुआएं दिल से निकलती हैं. ये हमारी यही दौलत है. तो बात वही है, अव्वल तो समझते हैं. अक्सर मेरे सवाल ये होता है कि इब्राहिम साहब आप खाते क्या खुदा गवाह है, तो खाते भी है या नहीं, खाते भी है कि नहीं. हाँ अच्छा, अब मुझे पता लग गया तो मैं फौरी कहता हूँ भाई बात सुनिए, आप शायद इसका ताल्लुक आवाज से जोड़ रहे दीजिए. मैंने कहा खाना वही खाते हैं जो आप खाते हैं. आप खाते हैं. असल चीज ये है कि हम अपने काम की इज्जत करते हैं. सुबह उठ के मेरा रिकॉर्ड है 14 घंटे का रियाज का. ये मैं पागल हुआ हुआ था मतलब इस काम के लिए. तो मेरी माँ तो बहुत ही रोती थी कि ये पागल हो गया इसको, मतलब इस तरह का था. अच्छा, तो अब आके बच्चे हो गए, बच्चों के बच्चे, तो अब 2 घंटे देता ही देता हूँ. अच्छा, अभी भी 2 घंटे. ये डेडिकेशन होती है एजाज. तो फिर वो जो दुआएं हैं जो हम सबको मिलती हैं, लेकिन आपको तो ज्यादा क्रिकेट के तो ऐसा जुनून की हद तक शौक होता है कि जिसको क्रिकेट की उतनी समझ ना भी हो लेकिन आपने देखना जरूर है डेडिकेशन के साथ. तो रिस्पॉन्सिबिलिटी वही बात है कि ज्यादा होती है लोगों की तरफ. बहुत ज्यादा होती है रिस्पॉन्सिबिलिटी, बहुत ज्यादा होती है. लेकिन जो इस लेवल पे आता है ज्यादा डिफरेंस यही होता है कि डोमेस्टिक प्लेयर और इंटरनेशनल प्लेयर में कि जो कि प्रेशर को कोप कर लेता है वो इंटरनेशनल लेवल पे कामयाब हो जाता है. और अल्लाह का शुक्र है कि ऐसे मौके आए कि मुझे मौका मिला, जिस तरह लास्ट ओवर मैंने किया, इसी तरह पीएसएल में भी मैंने लास्ट ओवर किया. तो लोगों की दुआओं और तकवात के मुताबिक पूरा उतरा और अल्लाह का शुक्र है कि कॉन्फिडेंटली वो ओवर्स किए और पाकिस्तान को जितवाया. माशाल्लाह, यू वन ऑफ द फाइनेस्ट बॉलर्स वी हैव राइट नाउ. तो पीएसएल के अंदर लाहौर कलंदर, नाउ व्हाट इज रॉन्ग विद लाहौर कलंदर? हमने आसिफ जावेद साहब को भी बुलाया था, टीम के हेड को भी. नजर से लग जाती है इस टीम को, समझ नहीं आती कुछ. देखिए ऑन पेपर मेरा ख्याल है कि मोस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट टीम थी हमारी लाहौर कलंदर की. इस दफा भी एबी डिविलियर्स का आना, फिर मोहम्मद हफीज का एज अ कैप्टन टीम को ज्वाइन करना. मोहम्मद हफीज को प्रोफेसर इसलिए कहते हैं कि वो बहुत अच्छा क्रिकेटिंग माइंड है, तो वो स्ट्रेटजीज के लिहाज से बहुत अच्छी स्ट्रेटजीज बनाते हैं कोचेज के साथ मिलकर. अनफॉर्चुनेटली इस दफा भी लास्ट ईयर की तरह हमें इंजरीज की थोड़ी प्रॉब्लम हुई. एबी डिविलियर्स का अनफिट हो जाना, मोहम्मद हफीज का अनफिट हो जाना, अनफॉर्चुनेटली वो टीम कम्बिनेशन फिर जो है वो उससे डैमेज हो जाता है. जो मेरा ख्याल है कि एट द एंड ये एक रीजन बनी है कि लाहौर कलंदर्स इतनी स्ट्रांग टीम होते हुए भी इंजरीज की वजह से एट द बॉटम फिनिश किया. क्योंकि शुरू ये होते हैं सबसे पहले और फिर खत्म भी पहले ही हो जाता है. टीम जो है अभी एक्सपेक्टेशन जो है बढ़ रही होती है लेकिन वो एकदम से जो है वो अनफॉर्चुनेटली वो हो जाता है. बिल्कुल सही. क्रिकेट का तो आपको ये छोट छोट की आवाज आपको किचन से आ रही होगी, स्नैक्स भी सर्व होने. अच्छा, क्रिकेट का तो अंदर सब शौक होगा ऑब्वियस. बिल्कुल है. अगर आप क्रिकेटर होते तो बॉलर होते बैट्समैन होते? मैं क्रिकेट उड़ा देता सबके. इसका क्या मतलब है? जो अल्लाह ने एबिलिटीज दी है वो मैं जरूर इस्तेमाल करता. जरूर इस्तेमाल करते. फ्रेंड साहब आप क्या होते, बॉलर होते बैट्समैन? नहीं, मैं देखने का शौक है. अच्छा, देखने के नहीं. अगर ख्याल की दुनिया के अंदर अगर करें तो कब भी नहीं. मैं जाहिर बॉलिंग करता. अच्छा, बॉलिंग करते. जर्मीने कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र. आपको क्रिकेट का शौक है? थोड़ा सा होता है ना कि मैच थोड़ा सीरियस नोट पे आ गया, फिर उसको खड़े होकर जरूर देखेंगे. अच्छा, जैसा इस हिसाब से भी बात हो रही थी ना, प्रैक्टिस करना. और आप सूफियाना कलाम, आरिफाना कलाम पेश करती हैं, मिली नगमे भी पेश करती हैं, प्रैक्टिस करना कितना जरूरी है? अक्सर लोग फॉर ग्रांटेड आवाज को ले लेते हैं जो सिंगर्स हैं कि भाई हमने रियाज करके या हमने ट्रेनिंग लेके क्या ही कर लेना, बस ठीक है आवाज सही है तो चल रही है. कितना जरूरी है ट्रेनिंग?
सर की बात से इत्तेफाक करूंगी, जरूरी बहुत है लेकिन सच बोलना है। हाँ। तो सच है कि मैं नहीं करती। अब जो है आफ्टर शादी के बाद कुछ खवातीन को बहुत सारे मसाइल आ जाते हैं कि ये नहीं करना वो नहीं करना, बट यहाँ थोड़ा अल्हम्दुलिल्लाह उल्ट है। जब मैं नहीं गाती हूँ तो आपसे फोर्स नहीं, तुम गाओ। अब जो है मैं उसको बकायदा थोड़ा सीरियस लेना शुरू कर दिया। पहले वो देखा रेडियो पाकिस्तान पे गए, वहां से आप पीटीवी आ गए। मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगी कि जब हमने आज से 7-8 साल पहले काम शुरू किया था, सिफारिश या कुछ नहीं था, ये पीटीवी वाहिद प्लेटफॉर्म था जिसने हमें मौका दिया कि आप गाएं। वो नाच से पीटीवी स्टार्ट किया, फिर मैं मोहसिन को बड़ा क्रेडिट देती हूँ कि ही फोर्स मी कि आप वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइंड कि आप इसको कंटिन्यू करो म्यूजिक के साथ। और अब आके फिर जब आपको हस्बैंड इतना सपोर्टिव मिल जाता है कि वो कहता है मेरी नींद खराब कर रहे हैं, कुछ गा लो, कुछ पढ़ लो, अभी भी ही फोर्स मी 23 मार्च है, कुछ गाओ, कुछ इसके लिए आपके हस्बैंड के लिए क्लैप होनी चाहिए क्योंकि ये तो हस्बैंड सपोर्ट कर रहे हैं। ये तो और कुछ फैमिली भी बहुत सपोर्टिव थी, दादी बहुत सपोर्टिव थी, वो बहुत सपोर्टिव थे, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह एक घर से और दोस्तों से सबसे एक इंकरेजमेंट मिली कि तुम गाओ। पर्सनली मैं खुद से बताऊं तो मैं बहुत लापरवाह हूं, बिल्कुल नहीं। मैं गप्पे और आइसक्रीम के बाद जो है वो शो कर रही होती है, लेकिन यू हैव पीपल जो आपको इंकरेज कर रहे होते हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। शिजा, आपको कितनी इंकरेजमेंट मिलती है? यू आर यंग राइट नाउ और काम आप कर रही है प्राइवेट बड़े चैनल पे, एक बड़ा प्रोजेक्ट है आपका, ऑन एयर आ चुका हुआ है, बल्कि टीजर भी हम देख रहे हैं। थोड़ा सा बताइए काम के बारे में। बस एप्रिसिएशन बहुत मिलती है, इंकरेजमेंट। मेरी माय मॉम ऑलवेज यूज टू इंकरेज मी कि आपको करना चाहिए। बूटस्टॉप करने से ही हमेशा मुझे लगता है कि कुछ एक्ट्रेसेस समझती हैं कि क्रिटिसाइज करें तो क्रिटिसिज्म से आप आगे बढ़ सकते हैं, दैट इज ट्रू। बट इन माई केस मुझे एप्रिसिएशन अगर ना मिले तो मैं बागी हो जाती हूँ, और फिर मैं कहती हूँ अगर अच्छा अब इन्हें ये नहीं अच्छा लगा ना तो अब मैं इससे भी बुरा करती हूँ। अच्छा तो मुझे अगर अच्छा सब मुझे सपोर्ट करें तो फिर मेरी एक्सपेक्टेशंस भी होती है कि मैं अच्छा करूँ और इनकी एक्सपेक्टेशंस से पूरी करूँ। अच्छा, तो इसलिए मुझे मेरी मामा भी बहुत सपोर्ट करती है, एंड सेकेंडली पीटीवी से मैंने भी स्टार्ट किया। आपको कोई अवार्ड भी हाल ही में मिला उसके बारे में? हाल ही में नहीं, वो अक्टूबर में मिला था मुझे, ऑल पाकिस्तान ड्रामा फेस्टिवल था, ऑल पंजाब एक्ट, एक्सेलेंट, तो उसमें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था, एंड आई वाज प्लेइंग द कैरेक्टर ऑफ दादी। हाँ, सो कॉलेज में क्योंकि अब वो कैरेक्टर्स मुझे ज्यादा शौक है चैलेंजिंग रोल्स एक्सेप्ट करने का, तो किसी के पास वो दादी का कोई कर ही नहीं पा रहा था, कहते नहीं हमने नहीं इतने वो वाइटनर लगाना और इस तरह, तो मैंने बस वाइटनर लगाया, मैंने उधर से परफॉर्म कर लिया, मेरे कॉलेज में काफी बूस्टअप आया। ये बड़ा मुश्किल काम है, मतलब शी इज यंग एंड आई हैव सीन अ लॉट ऑफ इवन यंग बॉयज एंड गर्ल्स के वो कहते हैं हम एक दफा फिर करना शुरू होगी तो टैग हो जाएगा, हम पे लग जाएगा। देखिए ये मैं इसकी नफी करूंगा, कवि साहब हमारे सीनियर मोस्ट आर्ट, जिसमें जितने भी फनकार मौजूद हैं सबसे सीनियर हमारे कवि साहब, अल्लाह उनको लंबी उम्र दे, उनके फन को ऐसी तरोताजा रखे। वो जब यंग थे तो उन्होंने ओल्ड कैरेक्टर मोहम्मद अली साहब के अब्बा बने थे घर पर, और जब माशाल्लाह अब उम्र के आखिरी नहीं कहना चाहिए, अल्लाह उनकी लंबी उम्र करे, मतलब खासे एजेड है, अब वो यंग कैरेक्टर शेर छबीले के रोल कर रहे हैं, आदमी कुछ कह नहीं सकता। ऐसा ही है बिल्कुल, कैरेक्टर को तो हर वक्त तैयार रहना चाहिए किसी भी कैरेक्टर के। बिल्कुल सही, यू आर वेरी राइट, बिल्कुल सही। वंस अगेन आफ्टर द ब्रेक, व्हाट एन अमेजिंग परफॉर्मेंस, एक क्लैप हो जाए जी, और एकदम से इंसान मोटिवेट हो जाता है। अनवर साहब के लिए भी क्लैप हो जाए, एजाज के लिए भी क्लैप हो जाए, अमेजिंग, और स्पिरिट्स आर हाई हमेशा की तरह। ऑब्वियसली ऐसा ही है, मतलब वतन तो हमारे मुल्क की शनाख्त जो है, हमारी हम एम्बेसडर्स होते हैं। ऐसे वैसे अनवर साहब ट्रैवलिंग तो बहुत सारी की ऑब्वियसली, तो वतन की याद तो हर किसी को आती है, लेकिन बहुत ट्रैवल करता हूँ यह भी है, मगर यकीन मानिए कि मैक्सिमम एक या दो हफ्ते, यानी इंग्लैंड मुझे बहुत पसंद है मिसाल के, ठीक है, लंदन मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, मगर मैं यकीन मानिए कि हफ्ता दो हफ्ते के बाद मैं बोर हो जाता हूँ, मुझे अपने वतन की गलियां अपने वतन के कूचे याद आते हैं, फिर वो दौड़ा दौड़ा चला। ऐसा ही, व्हाट अबाउट यू एजाज, आप तो ऑब्वियसली ट्रैवलिंग करते हैं। बिल्कुल, डेफिनेटली पाकिस्तान से ऑब्वियसली जहाँ बंदा बॉर्न एंड बर्थ सब कुछ वहाँ पे लाइफ टाइम गुजारा हो तो ऑब्वियसली, और फिर अपने मुल्क में जो है जिस तरह की
जज्बे हैं हमारे, तो कभी बाहर जाऊं तो कभी भी दिल करता है कि वापस आऊं। जिस तरह मैं इंग्लैंड में काउंटी या लीग क्रिकेट खेलने जाता हूं, एवरी 4-5 मंथ्स के बाद मुझे दिल करता है कि मैं पाकिस्तान जाऊं, पाकिस्तान के माहौल में। तो लंदन में ग्रीन स्ट्रीट है या साउथ हॉल है, मैं उस एरिया में जाता हूं, वहां पे जाके सब कुछ माहौल उस तरह का पाकिस्तान जैसा मिलता है। फिर मैं इवेंचुअली जब पाकिस्तान आता हूं तो खुशी होती है। बिल्कुल सही। अच्छा जी, अब कुछ सेगमेंट्स का इस्तेमाल किया है, साथ साथ ऑब्वियसली परफॉर्मेंसेज भी होंगी, बातचीत भी होगी। ये ब्लाइंड फोल्ड जो आपके पास है प्लीज दिखाइएगा, ये लाल रंग की पट्टी। बारी बारी म्यूजिक थोड़ी देर के लिए बन, ये बारी बारी आप सबको पहनाया जाएगा। अच्छा। आपने फॉर एग्जांपल पहना तो एक शख्सियत की तस्वीर हम सब ने प्लाज्मा में देखी, उसके बाद ये ब्लाइंड फोल्ड हटा, वो तस्वीर हट गई। कसौटी सेगमेंट का नाम है, आपने शख्सियत को गेस करना होगा। हम हिंट भी दे सकते हैं, जो जल्दी गेस कर लेगा वो विनर होगा। अच्छा। आप सवाल आप भी कर सकते हैं, हम हिंट भी देंगे, तो लेट्स सी। और आसान होंगी प्रश्न, चले जी आप पहने। हाँ हाँ पहने, चले जी। और ये आपके दिल की धड़कन यही है या चेंज करवा देंगे ये बता दें? मेरी नहीं है, है? आपकी कैसी है ये बता दें? मेरी बहुत मधुर मधुर। अच्छा इकबाल भाई मेरा देखिए प्लीज, आपने इजी ले लिया। अच्छा जी दिखाइए तस्वीर, दिखाइए प्लीज। अरे ह्यूज नेम, ये हटा दीजिए ब्लाइंड फोल्ड जी, हटा दें जी। आप में से कोई हिंट देना चाहे? मेल, बहुत अच्छा उसका जो कलर कॉम्बिनेशन है सारा, फेस बहुत ज्यादा ब्राइट है माशाल्लाह से। अच्छा मैं बताती हूँ थोड़ा सा, मेल सीजन एक्टर्स में इनका शुमार होता है। बड़ी जॉली पर्सनालिटी हमेशा से रही, और फिर उसके बाद आप इनकी जो हिंट है उसको थोड़ा सा करने की करें। हाँ मिला। अब आप क्वेश्चन पूछे। जॉली तो ये 50 प्लस है? नहीं अब इंतकाल हो चुका है। अच्छा हाँ, हयात नहीं, नहीं। और ज्यादा टाइम नहीं हुआ इंतकाल को भी, यानी कराची ही से बिलोंग करते थे। अच्छा जी, बड़े बड़े उम्दा प्लेस किए, यानी हाँ सब। आपको ये हिंट प्लीज देना चाहिए, बहुत ही ड्रामा मैंने वो दिल का दौरा पड़ने के बहुत ज्यादा। अच्छा मैंने उनके देखे। अच्छा ये मैं मुझे ये बहुत सारे मैंने उनके प्लेस में देखा है, सब आप भी हिंट दें। ग्रेट काजी वाजिद साहब, कोई कुछ कहना चाहेंगे काजी वाजिद साहब के लिए? काजी वाजिद साहब के साथ मैं प्ले कर रहा था, उसमें मैं उनका वो बेटा हूँ जिनसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन उनको उन्होंने निकाल दिया था क्योंकि मैंने अपनी पसंद की शादी की थी, तो घर से निकाल दिया था मैं अपनी बीवी के साथ अपने बच्चों के साथ। मगर मैं रोज जाके घर के बाहर देखता उस दरवाजे पर, ये मेरा घर है और मैं इसमें एंटर नहीं हो सकता। माँ से माँ चाहती है कि मेरा बेटा आ जाए, ये काजी साहब चाहते थे नहीं आए। तो एक सीन था जिसमें इनको दूसरा बेटा टॉर्चर करता है, जिससे इनको जो घर में रहता हूँ उन्हें फिर अपना पहला बेटा याद आता है। अच्छा। और उसके बाद उन्हें उसी सोच में दिल का दौरा पड़ता है और उसी में उनका इंतकाल हो जाता है। वो मुझे इसी याद था, जब वो इंतकाल हो गया तो मुझे बड़े प्यार से कहने अन्नू एक मिनट के लिए मैं समझा कि तू सचमुच मेरा बेटा है। मुझे ये दौरा पड़ने में तेरी इस एक्टिंग का, तेरे इस प्यार का बड़ा दामन दखल है। वेरी फाइन पर्सन अनडाउटेडली। चलें जी अभी फ्रेंड्स आपकी बारी, ये ब्लाइंड फोल्ड दीजिएगा अंदर साहब जल्दी से, जल्दी से। एंड अब हिंट जरा खुल के प्लीज आप लोग दें, आप लोग कंजूसी सी कर रहे हैं प्लीज। चले जी एंड चले दिखाइए जी तस्वीर। अरे वाह, हटा दीजिए ब्लाइंड फोल्ड। चलेंगे आप लोग हिंट से। बहुत लेजेंड, सिंगिंग के लेजेंड, बस ये सबसे बड़ा हिंट है। सिंगिंग भी यानी सवाल सिक्सटी के अंदर हयात नहीं है, हयात नहीं, सिक्सटी के अंदर डेथ हुई जी, कह नहीं सकते कभी जाहिर नहीं किया उन्होंने, सिक्सटी के अंदर अंदर। शिखर सिंगर नहीं, नहीं। अच्छा मतलब कवाली की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम, मेरा ख्याल है दो ही हो सकते हैं, एक नुसरत फतेह अली। अच्छा वैसे इन्होंने दूसरा लेना तो नाम लेके चले, आपने पहला चला ही सही, बिल्कुल सही। ह्यूज नेम, कुछ कहना चाहे साहिब साहब नुसरत फतेह अली खान साहब?
میں ان کو ہمیشہ معصوم شخص میں شمار کرتا ہوں, ہمیشہ واقعی معصوم آدمی تھے وہ. ان سے جب گفتگو کرو, بڑے بھولے شخصیت تھے ان کی, بہت اچھے انسان. اسی طرح راحت ہے ماشاء اللہ, اللہ بھاگ لگائے, میری دعا ہے. اور دیکھیے پہلے کے جو چاہے ڈرامہ آرٹسٹ ہوں, چاہے سنگر ہوں یا میوزیشن ہوں, اللہ نے ان کو کچھ دیا تھا. دیا یہ تھا کہ وہ بڑوں کے قدموں میں بیٹھ بیٹھ کے ان کو تہذیب کا پتہ لگتا تھا, اس میں بیٹھنے کا, گفتگو کس کے ساتھ کیسے کرنی ہے, پھر سیکھنے کا موقع ملتا تھا. اچھا وہ ان کی پھر عادت بن جاتی تھی, اینڈ تک بن جاتی ہے کہ چاہے چھوٹے سے ملے اچھی بات وہ اپنا. اور اسی وجہ سے پھر یہ وہ لوگ ہیں جو دعائیں لینے والوں میں سے چلے گی, تو آپ بھی ونر ہو رہے. شہزاد دیکھتے ہیں آپ کیا کریں گی, جلدی سے عید کا ہی کوئی, یہ کیا یہ تو قسمت کی بات ہے, چلے گی. اینڈ پہنیے گا, اب دکھائیے گا. اعزاز میں چاہوں گی اب آپ ہنٹس کچھ دیں. جی دکھائیں تصویر پہلے. ارے بہت ہی ان ہے آج کل. جی ہٹائیے گا بلائنڈ فولڈ. جی اعزاز کوئی بیسک تو ہنٹ دے دیں. ویری گڈ. اچھا کراچی سے تعلق کچھ عرصے میں زیادہ ان نہیں ہے. باہرہ خان نہیں, نہیں نام نہیں غلط لے لو. اچھا اچھا زہر کھا کے وہ ان کی ریسنٹلی وہ ایک ڈرامہ کری جس میں وہ ابھی ریسنٹلی ان کی شادی کا ایونٹ چل رہا تھا. آپ کی تو ڈرامے دیکھتی, مجھے بھی نہیں پتا. آج کل دیکھتی ہوں وہ 6 سے 8. اور کوئی ہنٹ دینا. میرڈ, ہسبینڈ بھی اسی انڈسٹری سے ہیں لیکن ہسبینڈ ہوسٹ زیادہ. آپ کچھ ہیں وہ بڑے بڑے کیوٹ, بڑی پیاری ریسنٹلی ان کا سوشل میڈیا پہ کچھ فیملی ایونٹس میں ڈانسنگ ویڈیوز بھی وائرل ہوئی. اچھا یہ تو بہت بڑا ہے. ہاں یہ تو بہت بڑا ہے. اور شادی کے بعد ہی انڈسٹری میں آئی ہیں ورنہ شوبز سے کوئی تعلق نہیں تھا. 5, 4, 3, 2, 1 دکھائیے تصویر. ہیرا مانی. اوکے دس از سو ایزی. ان کی بس کچھ نہیں بولنا نہیں ہے. سب نے بڑی نہیں آپ کو شادی میں میں نے ویڈیو نہیں دیکھی. میں اتنی سوشل میڈیا کی بات نہیں ہوں. چلے کچھ نہیں ہوتا. چلے جی اب اعزاز کی باری. دکھائیے بلائنڈ فولڈ جلدی سے. اینڈ جی جی دکھائیں تصویر. ارے ہیوج نیم. ہٹائیے ٹائم. انور صاحب آپ, میں چاہوں گی ہنٹ. یہ اتنے ورس ٹائل انت ہو جاتا تھا جب بھی یہ کام کرتے تھے. جب ان کا کام بولوں گا سمجھ جائیں گے آپ. فوراً کام میں نہیں بتاؤں گا کیا کام کرتے تھے, لیکن جب بھی کام کرتے تھے کمال کام کرتے. کام تو بتا دیں پھر تاکہ یعنی اچھا چلیں آتی ہے فلم کی. جی اب آپ سوال پوچھے نا. واز ا فاسٹ بولر. فاسٹ بولر نہیں, نہیں بیٹسمین. ان کا ایک خاص ان کو نام سے بلایا جاتا تھا جب یہ کھیل رہے تھے جس دور میں. کراچی سے بلانگ کرتے ہیں. کراچی سے بھی ہاں کراچی سے ہی بٹ ریسنٹ مطلب بیک سائڈ سے ہی وہ فرام چاندپور. واٹ از فرام اور ایشین بریڈ مین کے طور پہ ان کو پہلی بار. اٹ کڈ ہیو بین اینی ون. کیسے پہچانا آپ نے؟ اٹ کڈ ہیو بین اینی ون. ہم نے کوئی آپ کو ہنٹ اس طرح نہیں دی تھی نا سوالات سے ایسے. ہاں بس وہ بیٹسمین میں جو ہے وہ بہت بڑا میرے ذہن میں ایک جاوید نیاد آتا ہے. بالکل صحیح. ویری گڈ. چلے جی زمینہ آپ کی باری. کس کی تصویر دکھائیں زمینہ آپ کو یہ بتائیں. آج کل ویسے مجھے وہی نظر آتا ہے. چلے دھیان سے آج ہی پہن لیں بلائنڈ فولڈ. بس پہن لیا. ٹھیک ہے بالکل صحیح. جی دکھائیں تصویر. اچھا ہم کوئی اسپیشل تصویر لگا رہے. پیار ہے تصویر. اینڈ ٹائم تو ذرا چینج کیا آپ کے لیے. جی دکھائیں. ارے ہٹا دیجیے بلائنڈ فولڈ. جی سب نے واہ واہ کر دیا. جی انور صاحب کوئی ہے نہیں. ابراہیم صاحب سر بہت ہی شیریں آواز. اچھا کمال. جی بولو مشہور لتا منگیشکر سنگر ہیں بہت بڑی انڈیا کی, لیکن تیتو لفظ میں وہ ان سے مارتے ہیں.
यानी कि बीच में जो बुल रानी एक्ट्रेस थी उनके ऊपर उनकी काफी गाने थे। हाँ वेरी नाइस हिंट। क्यों बदली एंड टाइम पे टेलीविजन से भी टेलीविजन से भी उन्होंने कमाल दिखाया ऐसा ही है बहुत देखा आगाज टीवी ही से किया आगाज टीवी से किया ऐसा ही पहला हट बता दें वो वाइफ थी किसी प्रोड्यूसर डायरेक्टर से जो इंतकाल कर दे और मुझसे उल्फत के तकाजे लो इतनी बड़ी हिंट जबरदस्त इंसान जबरदस्त माशाल्लाह बताएं अच्छा पहला हर्फ बता दें पहला हर्फ बता एक बता नून से शुरू होता है नहीं है नहीं जी तस्वीर दिखाइएगा लो जी इट वाज सो इजी आप पहचान सकती थी नाहिद अख्तर साहिबा नून से फौरन से कुछ कहना चाहेंगी ना इस अख्तर साहिबा के बारे में आप थोड़ा सा कम बैक उनका हुआ है मैंने इनको देखना शुरू किया है कुछ कहना चाहेंगी हाँ यकीन का हिंट अगर देते तो पूरी लाइन आप वही आपको बताया जाए कि वो ऊपर बहुत देख देख के वो गाती थी वो मैंने लेकिन नहीं अच्छा जी ये राउंड अब तक शाम को पहुंचा इस राउंड के विनर शिजा के अलावा सारे हैं इन्होंने भी नहीं दिया हाँ इन्होंने भी नहीं दिया तो हाँ लड़कियों आप लोग थोड़ा सा अभी अगले राउंड में बकअप करना है देखो मैं भूल ही गई ना हाँ कि आप ही हैं लेकिन कुछ नहीं होता तो सब लीड ले रहे अगले राउंड में देखेंगे आप कैसा परफॉर्म करेंगे जी वेलकम बैक वंस अगेन खुश आमदीद ब्रांच एट होम और हमारे सीनियर्स हमारे साथ मौजूद हैं न्यू कमर्स भी मौजूद हैं हमारा ब्रेक के अंदर हमने जूस भी सर्व किया आई होप यू लाइक इट बहुत अच्छा मौसम की मुनासिबत से अच्छा लगता है फ्रेश जूस पीना आप आई यू अ फूडी अनवर साहब मतलब खाने पीने का शौक है हाँ जो मिल जाए खाने पीने में ना वो नहीं करना चाहिए कि मैं ये नहीं खाता वो नहीं खाता फला नहीं खाता जो भी अल्लाह की नेमत है जो भी मिले सब शुक्र करके खा सही और लाहौर में आके तो खास तौर से आप लाहौर में तो और कोई खाने नहीं है सिवाय लेकिन सबसे फेवरेट चीज आपकी क्या है खाने में लाहौर अच्छा भी वो कर सका कि मेरी फेवरेट मैं बलोच हूँ जाहिर है हम लोग गोश्त बहुत खाते हैं हमारे यहाँ सब्जी बहुत होता है खड्डा गोश्त बहुत होता है इस किस्म की चीजें हम बहुत खाते हैं लेकिन मैं आई लाइक इंडियन फूड ऑल्सो लाइक पंजाबी फूड ऑल्सो सही तो आपको ये नहीं है कि ओके बिल्कुल सही वेरी गुड इब्राहिम साहब आपको आपका वो शुरू में बात आ गई आप तो नहीं खाते होंगे नहीं हकीकत यही है कि जो वक्त पे मिल जाए भले दाल हो अच्छी बनी माशाल्लाह दिल से अब दिल से और वक्त पे मिल जाए इससे क्या मुराद है वक्त से मुराद ये है कि भूख लग रही आपको नहीं मिली लाख अच्छी चीज हो बेकार है लेकिन वक्त पे अगर आपको दाल भी मिले तो आप उसको एंजॉय करें धूप में एंजॉय करेंगे ना तो वो आपको दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है लेकिन एक शरारती का सवाल रात के 3 बजे भूख लग जाए तो कौन बनाएगा खाना नहीं हम लोग तो अमूमन रात में ही होते हैं फिर खाने में दोबारे ऐसा भी है बिल्कुल सही तो सही अच्छा एजाज आप बताएं कि कितना डाइट का खाने का खास तौर पर बिकॉज ऑब्वियसली आपने ग्राउंड पे प्ले करना होता है जी मेरा जो स्ट्रेटेजी डिफरेंट होती है मैं खेलता हूँ और काफी इंटेंस ट्रेनिंग करता हूँ लेकिन खाने पीने पे मैं कोई किसी किस्म का कम्प्रोमाइज नहीं करता मैं बड़ा फूडी हूँ सारा दिन अगर क्रिकेट खेली है बॉलिंग की है तो मैं दिल खोल के और पेट भर के खाना देसी घी वाले पराठे एंड पाए एंड यू नो ऑल द पराठे नहीं लेकिन कढ़ाइयाँ वगैरह दुम्बा कढ़ाई और इस तरह पठानों की जो गोश्त की कढ़ाइयाँ वो मैं बहुत अच्छा तो बना भी लेते हैं या नहीं बना भी लेते हैं अमूमन प्लेयर्स जो बाहर जाते हैं अक्सर जिनको नहीं बाहर का खाना पसंद आता तो फिर बनाने का भी शौक होता है सीख भी लेते क्योंकि मैं क्रिकेट में आने से पहले स्कूल टाइम पे कॉलेज टाइम पे स्काउट भी था अच्छा एक्सीलेंट उसके अलावा फिर जब मैं क्रिकेट में आया तो मैं लीग क्रिकेट खेलने इंग्लैंड गया या अमेरिका गया वहाँ पे क्योंकि अकेले रहते हैं तो खुद ही बनाना पड़ता है तो वो काफी मुझे प्रैक्टिस होगी और बना भी लेता हूँ और खाता भी खूब अच्छा खुद ही बना के खाते हैं दूसरों को भी खिलाते हैं दूसरों को भी जमीना आप बताएं शादी के बाद तो ऑब्वियसली फिर जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं अच्छी बात है अक्सर कहते हैं डर्टी पिज्जास आर नॉट अलाउड लेकिन मुझे बेसिकली बहुत पसंद है खाने में अगर कोई फेवरेट फूड हो तो मुझसे पूछा जाए क्या खाना तो मेरा जवाब होता है पिज्जा थोड़ा अच्छा वाला और एक्स्ट्रा चीज
बता दो, ये शादी के बाद मैंने बहुत खाया इसलिए मैं आपको नजर भी आ रही हूँ। शादी के बाद पिज्जा खाने पर एक जोक याद आ गया, ये खातून बड़ी बेचारी डाइट कॉन्शियस थी और सुभानअल्लाह माशाल्लाह मोटी भी बहुत थी, तो वो चली गई पिज्जा शॉप पे, पिज्जा वाले को उसने बता दिया अपनी पसंद की ये इंग्रेडिएंट्स ऐसे ऐसे जो भी है, ये इतनी चीज डालो फलां डालो फलां, चिकन किस तरह का डालो, ठीक है बना के बोलिया। उसने कहा मैडम मैं 16 पीस कर दूं या 8 पीस, 16 तो बहुत ज्यादा होंगे, मैं डाइटिंग में 8 पीस कर। गुड वन, लेकिन आपका ये वाला हाल आज मुझे लगे एक भी काफी, एक भी काफी लगता है, इतना ही बड़ा साइज क्यों ना बड़ा। शिजा व्हाट अबाउट यू? मेरा ये है कि आई एम नॉट दैट मच फूडी, लेकिन मेरी फैमिली में वो जेनेटिकली है मोटापा, तो मुझे बहुत ज्यादा अगर मैं जरा भी पानी भी पी लूँ तो वो लगने का डर तो इसलिए बहुत ज्यादा करना पड़ता है। और सेकेंडली ये कि अनवर साहब ने बिल्कुल ठीक कहा, जो मिल जाए वो ये कि हमारे सेट पे बिल्कुल नखरे वालों को तो कोई बर्दाश्त नहीं करता, बिल्कुल सही एक्टिंग में तो स्पेशली जो अगर दाल आई है कुछ भी आया खाना बिल्कुल जब सब खा रहे हैं तो फिर वो जो टैंट्रम्स होते हैं ना कि जी मेरे लिए सैंडविच मंगवा दें थी मैं ये नहीं खा, फोन करते हैं आप जैसे नकल करते हैं तो इसलिए वो नहीं, जो मिल जाए बस, लेकिन डाइट कॉन्शियस हूँ, अगर ना हो तो बहुत ज्यादा मोटी है, लेकिन अच्छी बात है अपना ख्याल तो रखना चाहिए। बिल्कुल, एक दफा एक आर्टिस्ट को भूखा मार दिया था प्रोड्यूसर ने, अच्छा उसके नखरे इसी तरह से, ये अब की बात है, अभी अभी रिसेंटली ये होता है ऐसे, ज्यादा एक साल पुरानी बात है। अच्छा, मैं और रीमा थे उस साथ साथ, रीमा को अल्लाह खुश रखे, हम दोनों काम कर रहे थे, हमारे लिए बड़ा अच्छा खाना आता था, डाइट का डाइट और नॉन डाइट की बात होती है तो डाइट में ज्यादा बेहतर खाना आता था, हम खा लेते थे। उन्होंने पता नहीं क्या क्या बता दिया कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए, अजी अभी आ रहा है, अभी आ रहा है, अभी आ रहा है, घंटे घंटे छूट जो चीज टीम खाई जाए ऑर्डर कीजिए। मैंने कहा आपके लिए भुट्टा मंगवा दूं, आपको और कुछ बिल्कुल सही। अच्छा जी, अब बाकी सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे, बहुत सारी फरमाइश आ रही है, कसौटी सेगमेंट हम दोबारा खेलेंगे। अब मैं चाह ये रही थी कि जो हमारी जमीना है और खवातीन नहीं कहूंगी ना, जमीना और शिजा है यंग गर्ल्स, वो भी जरा लीड ले लें, ठीक है? तो पहले अनवर साहब से स्टार्ट करेंगे, ये ब्लाइंड फोल्ड जल्दी से अनवर साहब को दीजिएगा एंड लेट्स सी कि अब इनकी परफॉर्मेंस कैसी होती है। चले जी एंड जी दिखाइएगा तस्वीर, एक सेकेंड, अब जी चले। अरे पहचान लिया जी आप सबने, दोबारा तस्वीर तो ना दिखाओ इसका इंसान, चले एक दफा दोबारा इसका इंसान के लिए दिखा दीजिएगा, ये बड़ी मशहूर हम सब की बड़ी फेवरेट रही। चले जी ब्लाइंड फोल्ड हटा दीजिएगा, हम तो इनको हमने सुना भी है बचपन में, यानी कि हमने इनकी एक्टिंग को प्लेस में देखा एक्ट करते हुए, यानी ब्लैक एंड व्हाइट आपके साथ क्षमा ड्रामे में दिखे जी, मुझे बताया जा रहा है नहीं नाम भी नाम की जो जो प्रोनाउंसिएशन है ना वो भी, मतलब मैं हमेशा देख के बोलती हूँ ताकि तलफ्फुज़ गलत ना हो। सही, अच्छा, यानी ये अर्ली डेज में ब्लैक एंड व्हाइट के दौर में काम करती रही और अभी भी कर रही है? नहीं, कलर में भी आई है। हाँ, कलर में आप भी नहीं कर रही? नहीं नहीं, इंतकाल हो चुका है ना उनका। अच्छा, रूही बानो? नहीं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही काम किया, इनकी दादी के किरदार में और वो पान खाना ऐसा ही है। अच्छा, और बड़े लड़ाके किस्म के, यानी हाशमी? नहीं, उनसे थोड़ी सी सीनियर, वही रह जाती है बेगम खुर्शीद मिर्जा या फिर अर्शद खाना रहती है। पॉइंट देना चाहिए इनको कि नहीं? नहीं, पहले कुछ कहना चाहेंगे पहले। अर्शद खाला बहुत ही स्वीट खातून थी, काजी भाई की जब शादी हुई तो उन्होंने छेड़ने के लिए तंग, वो तो बहुत तंग करते थे किसी, अर्शद खाला को तो बहुत, इनका नाम रखा था उन्होंने आंटी फ्लावर बॉडी। अच्छा, किसी ने कहा ये क्या कहना भाई आंटी गुलबदन। तो शादी वाले दिन वो कहने का, अर्शी अब हम कहाँ मिला करेंगे चुप चुप के। नहीं, बड़ी प्यारी स्टाइल, इतना जबरदस्त था, इतना नेचुरल था, ऐसी थी जिंदगी में भी, हम जिंदगी में ऐसी बोलते थे, ऐसा ही है। अच्छा जी, पॉइंट इनको फिर दे रहे हैं हम ऑब्वियसली। थैंक यू, थैंक यू कि आपने पॉइंट डिजर्व। चले जी, अब ये प्राइम साहब की बारी, ब्लाइंड फोल्ड का ये रहा जी, एंड
اور اسی سیگمنٹ کے ذریعے جس طرح میں ہمیشہ بتاتی ہوں کہ ہم اپنے سینئرز کو اپنے لیجنڈز کو یاد کرتے ہیں, ان کا ذکر کرتے ہیں پروگرام کے اندر تاکہ جو ان کی کنٹریبیوشن رہی ہے اپنے کام کے حوالے سے وہ ہمیشہ یاد رہے, ینگسٹرز کو خاص طور پہ بتایا جائے. چلے جی فرینڈ صاحب کے لیے پکچر. ارے ویری ایزی, اب یہ جو ہے نا تھوڑا اچھا ہٹا دیجیے گا بلائنڈ فولڈ. ایفرین صاحب اس میں نا میں آپ کو ہم ہنٹس نہیں دیں گے, آپ خود سوال پوچھیے. ہاں ورنہ مزہ نہیں آئے. یہ شخصیت سنگر ہے؟ جی سنگر. جی بالکل. اچھا سنگر تھی یہ؟ تھی یا تھی؟ حیات نہیں ہے. اچھا ان کی ڈیتھ ہوئے 5-6 سال ہوئے؟ نہیں نہیں زیادہ ہوا ہے. اور کراچی سے یا نہیں؟ لاہور. لاہور لیجنڈ. اچھا اسپیسیفک نام بھی دیا گیا. اچھا میں کہتا ہوں آپ نے ملکا پوکھرا اس کا پہنچ والا صحیح ہے یعنی موٹیویشنل جو سانگ رہے اپارٹ فرام جو فلمی گانے بے شمار رہے غزلیں میڈم ہو سکتی ہیں. صاحب میڈم کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں؟ میڈم کے بارے میں پہلی بات تو یہ دعا اللہ ان کو اچھی جگہ رکھے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میرا ایک نغمہ تھا اس کے بولتے جہاں پیار چراغ جلاتا ہے جہاں دریا دریا گاتا ہے اس دیش سے میرا ناتا ہے. اس میں کوئی ایک جگہ ایسی تھی کام کی کہ وہ گیپ تھا قدرتی طور پہ میں کہہ گیا تھا ریکارڈنگ کے ٹائم تو وہ یہاں سے بہت چلتا تھا 3 سال تقریباً کنٹینیو چلا وہ. تو ایک دن اسٹوڈیو میں کھڑا تھا یہ ایورنیو میں, جب میڈم اور علی صاحب جب آتے تھے تو جمع غفیر ہوتا تھا اسٹوڈیو میں. تو میں سامنے کھڑا تھا, جیسے مجھ پہ نگاہ پڑی میں نے سلام کیا, کہنے او بسم اللہ خیر ہوئے ایسے کی کر رہا ہو قدم آئے. میں نے کیا ایسے ایسے کہنے اسٹوڈیو میں آؤ. میں خیر ریہرسل کر کے اسٹوڈیو گیا. کہنے لگے مجھ سے کہنے تھی اے دسو کیڑا کرانا ہے تازہ. میں نے کہا جی گھرانا تو میرا کوئی نہیں ہے. کہنے لگے نہیں نہیں بتاؤ کیا. میں نے کہا میڈم میرا گھرانا کوئی نہیں. تو پھر یہ ایسا کام کیسے ہوا؟ میں نے کہا میڈم آپ لوگوں کو اور فلاں فلاں نام دیے. میں نے کہا ان کو سن کر کچھ دل کرتا ہے کہ ہم بھی ایسے کریں, کوشش کرتے ہیں. کہنے مجھے یقین نہیں آ رہا یہ کام وہی کر سکتا ہے جو اس کو کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو ان کی چاہت اور ہمیشہ جب کراچی میں میرے لاہور آنے کو کہا, شادی ہو چکی تھی میرے تو میں لاہور کم آیا تھا, پہلے لاہور میں ہی تھا بچپن میرا دل دل رہا ہے. تو میڈم کے ساتھ میرے بہت ہی اچھے پیار لینے والوں میں بہت دعائیں لینے والوں بتا رہے ہیں زبان سے ہم ان کے لیے کلمات کا ہی نہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. چلے جی اب شیزا آپ کی باری ہے. کیا آپ کو انور صاحب ان کی کیا آپ کی توقعات ہیں, گیسٹ کر پائیں گے کہ نہیں؟ میں نے ان کی ابھی پچھلی دفعہ جب میں آیا تھا پچھلے مہینے تو میں نے ان کی پرفارمنس دیکھی تھی. اچھا پلے تھا المرہ میں, ہم سب ایک ہیں اور وہ پلے بہت اچھا, پلے بھی اچھا تھا اور ان کی پرفارمنس مجھے بہت پسند ہے. میں وہ تو پرفارمنس نہیں, میں ابھی کٹوتی کی پرفارمنس. ہاں میں پریشان ہوگی کون سی اعزاز آپ کی کیا تاثرات ہیں ابھی جو ہونے والی ہے پرفارمنس اور کنفیوز کر رہے ہیں؟ میں نے پہلے کہا تھا کریٹیسائز کریں گے تو میں پھر نہیں جاؤں گی. میں ہوں آپ ٹینشن نہ لیں. چلے پہلے بلائنڈ فولڈ دیجیے گا جلدی سے. آپ ایسے آنکھوں کے آگے رکھ لیں آپ, ٹھیک ہے؟ چلے اینڈ ایک سیکنڈ دکھائیے گا تصویر آپ. ارے ویری ایزی ناؤ اینڈ ہٹا دیجیے بلائنڈ فولڈ. چلے یانگ ہے اب. ہاں یانگ ہے بالکل. کیسے خوش ہوئی ہیں یانگ ہے. اچھا فیمل یانگ یانگ ایکٹریس میرڈ نہیں میرڈ نہیں میرڈ نہیں. ہاں اچھا سنگر بھی ہے ہوسٹ بھی ہے ہوسٹ بھی ہے اسٹائلش ہے بڑی. آپ فلمس کر رہی ہیں؟ کامک ڈرامے ایک کامک ڈرامہ ہے پچھلے
پانچ چھ سال سے چل رہا ہے. آپ بہت ٹی وی دیکھتے ہیں بھائی آزاد فری ٹائم پہ میرے خیال میں؟ سینئر ہیں یا ابھی نیو؟ نہیں نیو نیو سے یہ مراد نہیں ہے, سینئر نہیں ہے مگر بہت زیادہ نیو نہیں ہے. سینئر کا یہ مطلب نہیں کہ مطلب کہ بیس سال سے, لیکن نیو کا مطلب بھی مطلب کہ سیم ہے, سیم ہے ان کا جو ہنٹ ہے آپ وہ پکڑے. کامیڈی سٹ کام پچھلے بہت سالوں سے چل رہا ہے, اس میں بہت مشہور ہوئی رول کر رہی ہیں, کراچی سے ہی کراچی سے ہیں. یہ مجھے لگ رہا ہے اگلے ہفتے تک پھر تو مجھے ایک ہی لگ رہی ہیں, بتا دیں پھر سبق ماشاء اللہ قبر. ابھی ریسنٹلی ایک گانا انہوں نے عائشہ عمر, اٹ واز سو ایزی. اچھا میں ٹوٹی فروٹی کہنے لگی تھی, میں نے کہا ہاں لیکن نہیں, پھر میں نے مجھے کہ آپ لوگ ہنٹس ہی نہیں دیتے, میں نہیں بات کر رہی, یہ بنائے گا بھی نہیں کوئی, نہیں یہ تو میرے ساتھ انجسٹس ہے, یہ میرے ساتھ آج کے دن انجسٹس. آپ ٹینشن نہ لیں, ابھی آگے ابھی آگے ہم اور سیگمنٹ میں آپ کو بھجوائیں گے. چلے جی اعزاز آپ کی باری, چلے جی گائڈ فون دیجیے گا, حالانکہ ہنٹ بہت ساری ویسے دی تھی. چلے جی دل کی دھڑکن دکھائیے گا آپ تصویر جی. ناؤ دس از ویری انٹرسٹنگ اینڈ ہٹا دیجیے بلائنڈ فولڈ جی. جی انور صاحب پھر آپ کے فیلڈ کا بندہ ہے اور بہت ہی پیارا, اب آج کل کھیلتے نہیں کھلاتے زیادہ, ویری نائس ویری ویری نائسلی سیٹ. وہ لاہور سے ہیں لیکن وہ شفٹ ہو چکے ہیں کراچی. نہیں میرے خیال میں لاہور میں ہی ہماری نالج میں جو ہے بالکل کلیئر ہو جائے گا. نہیں لیکن جواب تو پھر ہمیں دینا تو ہے. بیٹسمین بالکل جی. اچھا جی یعنی وہ اب کھیل نہیں رہے, اچھا اب کھیل نہیں رہے اب کھلا رہے ہیں, یعنی ایک پلیئر دیکھا تھا میں نے راجا رانی, صحیح ہے وہ بالکل رمیز راجا, ایکسلنٹ اینیتھنگ یو وڈ لائک ٹو سے اباؤٹ رمیز راجا, زبردستی کرکٹ کی فیلڈ میں بھی اور ویری نائس کریکٹر اور ہمیشہ اسمائلنگ فیس اور بڑے پازیٹو اور بڑے اچھے انسان, ویری موٹیویشنل پرسنالٹی, ہمیشہ موٹیویٹ کرنے. چلیں جی زمینا آپ کی باری ہے, لیٹس سی مجھے بھی ایسی ہنٹ دینی آپ نے راجا رانی کی دی ہے نا. چلے جی آپ کی ہنٹ بہت اچھی تھی فرینڈز آپ ایسے جی. دکھائیے گا اب تصویر, ارے بہت ایزی ہے بھائی اب تو یہ جی, ہٹا دیجیے بلائنڈ فولڈ. اگر اب یہ نہ پہچانا تو پھر اس کوئی سزا ہونی چاہیے, جرمانہ ہوگا کوئی. چلے جی ہنٹ, میں آپ کو اچھا ابھی کے ہیں آپ؟ نہیں سینئر عزیز میاں کا کچھ پہلے کہنا چاہیں گی, عزیز میاں کا بہت اچھا لکھتے بھی بہت اچھا تھے, اور مجھے تھوڑا سا ہنٹ اس لیے بھی آیا کہ می اینڈ محسن سر از ڈوئنگ سم تھنگ, ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے ہم کر رہے ہیں, تو نصرت فتح علی خان صاحب کے بعد پیچھے اگر ہم جائیں تو یہ ایکسلنٹ جی. یہ راؤنڈ بھی اپنے اختتام کو پہنچا, ناظرین سمجھ تو آپ گئے ہوں گے کہ میں نے بتایا صرف راؤنڈ میں لڑکیاں کہ ہاں اس وقت کیا ہو رہا ہے, کون ونر ہے کون نہیں ونر, سارے ونر ہیں ویسے, ہے نا ایسی بات نہیں میرے علاوہ, نہیں نہیں آپ ہی ہیں, آپ کو میں سائڈ پہ بٹھاؤں گی آپ کو. لیکن اچھا جی تو یہ راؤنڈ اپنے اختتام کو پہنچا, جی ویلکم بیک ونس اگین, خوش آمدید برانچ ایٹ ہوم میں, اینڈ بہت سارے میسیجز آپ کے آ رہے ہیں, تھینک یو سو مچ. اور برانچ کے کچھ آئٹمس ہم نے کہا سرو کریں, کیسا لگا آپ کو؟ بہت مزے کا. میٹھا کھانے کا زمینا شوق ہے آپ کو کہ نہیں؟ بہت زیادہ نہیں لیکن ہونا چاہیے, ہونا چاہیے. اچھا بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے کیا آپ کو لگتا ہی نہیں بھائی جسے میں وہی بات کروں گا. صحیح بات ہے. کیا کھانے میں میٹھا سب سے زیادہ کیا پسند ہے, دیسی میٹھا یا جس طرح پیسٹریز یا؟ پاکستان میں جتنے میٹھے بنتے ہیں وہ سب پسند ہے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ تو کھیر ہو جائے حلوہ ہو جائے. اعزاز واٹ اباؤٹ یو؟ بہت زیادہ شوقین ہوں میٹھے کا نا, میٹھے کا ویکنیس ہے میری. اچھا ویکنیس ہے بالکل صحیح. تو کون سا میٹھا کس قسم کا زیادہ پسند ہے آپ؟
मफिन्स और केक्स एंड पेस्ट्रीज. अच्छा, दैट्स फैटनिंग एज वेल. लेकिन वो बर्न आउट कैलोरीज हो जाती होंगी जब आप प्रैक्टिस कर रहे होते हैं ऑब्वियसली, और हार्ड कोर एक्सरसाइज हो तो वो तो बर्न आउट हो जाता है. बिल्कुल सही. अच्छा जी, अगले सेगमेंट की तरफ हम बढ़ेंगे. इसमें दोबारा से आप सबको मौका दिया जाएगा कि अब देखें और कौन लीड लेगा. ये भी इंडिविजुअली होगा. स्टार्ट कहाँ से करें? जरवीना से कर लें स्टार्ट. चलें हम जरवीना से अब स्टार्ट करेंगे. अच्छा जी, एक तस्वीर दिखाई जाएगी आपको और स्क्रीन पे आपने तस्वीर देखनी है. आपने लफ्ज पकड़ के मुहावरा बताना है. ठीक है, हम आपकी हेल्प भी कर देंगे. मेरे पास कुछ मुहावरे लिखे हुए हैं लेकिन जरूरी नहीं आप वही बताएं. कोई और मुहावरा आता है तो आपने बताना. प्लीज शेर नहीं आपने पढ़ना, मुहावरा शेजा बताना. मैं थी आपको बता रही. चले जी, एंड दिखाइएगा पहली तस्वीर आप. जी, आग. वेरी इजी. शेर याद आ रहा है बस. शेर बहुत है, बहुत इजी है कि जब आप ड्रामों में, आपको ड्रामे देखने का बहुत शौक है तो था नहीं कभी कभी ड्रामे जब आप देख रही होती हैं तो कहा जाता है कि जी जब कोई लड़ाई मचानी हो तो तुम, यानी कि बिल्कुल सही. आग लगाना बिल्कुल सही. चले जी, वेरी नाइस. चले जी, अब आपकी बारी. जी दिखाइएगा तस्वीर अब. जी, खीर. खीर फेवरेट मीठा. हाँ, लेकिन वो फेवरेट मीठा मुहावरा तो नहीं है. नहीं नहीं, बता रही हूँ इनका मीठा फेवरेट है. मुहावरों के लिहाज से इतना कोई मेरा कोई नहीं, कोई गेस कर ले किसी और को अगर आता है. जी बताए. मीठा मीठा हफ हफ, कड़वा कड़वा थू थू. मुहावरा है, मुहावरा है, लेकिन खीर का लफ्ज आना चाहिए. खीर का लफ्ज. 5, 4, 3, 2, 1. टेढ़ी खीर. टेढ़ी खीर हो सकता था. बिल्कुल सही. चले जी, अब कोई बदला नहीं. अब अगली तस्वीर शिजा के लिए दिखाइएगा. जी, अरे वेरी इजी नाउ. बिल्ली. 900 चूहे खा के बिल्ली हट. एक्सेलेंट, बिल्कुल सही. चले जी, इब्राहिम साहब के लिए तस्वीर अब. जी, आम. आम खट्टे हैं. अंगूर खट्टे हैं. अभी 5 सेकंड पहले ही आम खट्टे होना शुरू है. आम का तो यार, लेकिन जिस कॉन्फिडेंस से इन्होंने कहा ना, मैं प्लीज इसको नंबर देना चाहता हूँ. क्यों हो जाइए जी, बताइए आम का. आम के आम. इन्होंने मेरे लिए बताया था. मैं आप बता के आम गुटी. यो बैक इन द गेम नाउ. आपको पॉइंट मिला. चले जी, अनवर साहब के लिए तस्वीर दिखाएंगे अब. जी, गाजर. गाजर. गाजर तो कुछ है ही नहीं. मावरा. एक दो है और भी बहुत सारे हो सकते हैं. यानी भाई आपको गाजर ही खाने से मतलब है खेत गिन. क्यों आपको गाजर खाने से मतलब है खेत क्यों गिन रहे हैं? ये कब हुआ? ये जरूर मुहावरा बन सकता है. बन सकता है, मगर गाजर का मेरा ख्याल है कि मुहावरा शायद एक दो है. यानी जो जिसका मेरे जहन में जो आ रहा है, गाजर और मूली. हाँ, नहीं, गाजर मूली की तरह काट के फेंक. एक्सेलेंट. अगर हमारे, अगर हम पर किसी ने आग उठाई तो हम उसे गाजर मूली की तरह काट. बिल्कुल सही. अच्छा जी, अब एक तस्वीर हम दिखाएंगे. आप लोगों में से जिसको भी आता होगा मुहावरा, आप लोगों ने बताना. एंड दैट पर्सन विल बी द विनर. एंड दिखाइएगा तस्वीर अब. जी, कुआं. जैसा कुआं के पास जाता, कुआं का आशीर्वाद नहीं आता. एक्सेलेंट, बिल्कुल सही. एंड जस्ट फॉर फन सेक, अगर एक और तस्वीर है तो एक और तस्वीर. अच्छा जी, चलें जी. कहा गया है कि यहाँ पे इख्तिताम इस राउंड को करेंगे. एक्सीलेंट, वेरी नाइस. यू आर राउंड के विनर हैं अनवर साहब. अच्छा जी, अनवर साहब, फैमिली को टाइम सर किस तरीके से देते हैं? फैमिली को बहुत टाइम देता हूँ. सबसे मेन काम मेरी इबादत है, उसके बाद काम मेरी दूसरी इबादत है, तीसरा मेरे अपनी फैमिली को देखना मेरी इबादत है. अरे, और मैं फैमिली को बहुत टाइम देता हूँ. सही, तो फिर मैनेज करना. हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैनेज हो जाता है. अच्छा, अल्लाह मैनेज कर देते हैं. हम क्या चीज है, हमारी हैसियत क्या है? तो परवरदिगार आलम मैनेज कर देते हैं. नियत आपकी होनी चाहिए. बिल्कुल सही. फ्रेंड्स, आप बच्चों के भी बच्चे अब माशाल्लाह से हैं. आप नाना हैं, दादा हैं, तो कैसा लगता है ये एहसास, कैसा ये फीलिंग कैसी है? ना पूछिए, माशाल्लाह. अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया जहान की नेमतें दी है. इंसान के लिए पैसा जरूरी नहीं है, लेकिन बाद में है. असल चीज है इंसान के लिए सब्र, शुक्र, कनात, उसके बाद सेहत आती है, बाकी सारी चीजें. तो अल्लाह ने जिंदगी में सब्र बहुत दिया हुआ.
बहुत ज्यादा। अच्छा, आपने अपने बच्चों में से किसी को नहीं कहा इस फील्ड में आने को? नहीं, मेरी तीन बेटियां हैं, एक बेटा है, सबकी आवाजें अपने में, बस मैं बता नहीं सकता, लेकिन सब बेटियों की तो सब अपने घर के पर्दे में आ गए, तो बेटे साहब हैं वो इस फील्ड में आए। ठीक है, बिल्कुल सही। और आप मोटिवेट करते हैं, व्हाट इज द वन थिंग जो आप कहते हैं उनको इस फील्ड में आने के लिए? मैं तो एक ही बात कहता हूँ उनको कि देखो, अब जैक लगा के जाओगे तो कुछ नहीं बनेगा। हमने पूरी जिंदगी मेहनत की और आज तक तुम देखते हो, बल्कि मेरे से लड़ने लगते हो, वो लड़ते नहीं मेरे से किसी बात पे, इसी पे इतनी देर हो गए आप रियाज कर रहे हैं, नाश्ता भी कर रहे हैं, तो मैं समझाता हूँ यही कुदरत ने जो कुछ भी मुझे वो किया है मेरी इसी वजह से, कि अगर मैं अपने काम की इज्जत नहीं करता बेटा तो आज तक मैं काम नहीं कर रहा होता। सही। तो तुम काम करो, ये भी बहुत समझाते हैं, काम समझाता हूँ, काम करो। बहुत प्यारा बच्चा है मगर अभी थोड़ा सा, क्योंकि लड़का है ना, अभी लाव वाली पन है उसके अंदर, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी आए तो मेरे ख्याल में बच्चों के ऊपर, तो वो फिर कर सकते हैं। बहुत जहीन और बहुत बहुत कमाल चीज है। सही। तो इजाज बचपन से ही रिस्पॉन्सिबल थे आप, या आहिस्ता आहिस्ता जब जिम्मेदारी आप पे पड़ी, रिस्पॉन्सिबिलिटी तो एहसास हुआ कि अब यू हैव टू बी मैच्योर एंड यू नो डेडिकेटेड? नहीं, मैच्योरनेस मेरा ख्याल है मेरे में कॉलेज टाइम से ही आ गई थी, लेकिन वी बीइंग क्रिकेटर्स और इंटरनेशनली हमारा आना जाना बहुत ज़्यादा है, तो फैमिली इस लिहाज से थोड़ा सफ़र करती है कि आपकी वाइफ, आपके बच्चे आपके साथ मोस्टली नहीं होते, पेरेंट्स बुढ़ापे में थोड़ा सा रिग्रेट होता है कि उनको टाइम देना चाहिए। तो मेरी यही कोशिश होती है कि जब भी मैं टूर से वापस आऊँ, आई यूटिलाइज माई मैक्सिमम टाइम विद माई फैमिली। एक्सेलेंट। और बड़ी खुशी होती है, दिल को सुकून मिलता है कि उनके साथ एक अच्छा टाइम। बिल्कुल। हाउ डज इट फील जब आप ग्राउंड पे जाते हैं, लाखों की तादाद में लोग, करोड़ों की तादाद में तो टीवी पे देख रहे होते, स्टेडियम भरा हुआ होता, चकाचक लोग आपको देखने के लिए, परफॉर्म करने के लिए, झलक के लिए तरस रहे होते हैं, तो वो जज्बा क्या होता है? और जब आप अपने होम ग्राउंड में खेलें उसमें और फिर बाहर खेलने में कितना फर्क लगता है? होम ग्राउंड में ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा एक जो है मोटिवेशनल फीलिंग बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन इंटरनेशनली भी, क्योंकि अभी पिछले 10-12 साल से पाकिस्तान में 10 साल से क्रिकेट नहीं हो सकी इंटरनेशनल, अल्लाह का शुक्र है कि PSL के थ्रू थोड़ी क्रिकेट रिवाइव हो रही है पाकिस्तान में, एंड आई होप एंड प्रे कि जल्दी से जल्दी इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान में वापस आए। क्योंकि जब हम बाहर टूर्स पे होते हैं, अगर थोड़ी सी कोई निगल भी होती है, कोई थोड़ी सी लेथार्जिक फीलिंग भी होती है, जब आप ग्राउंड पहुंचते हैं, क्राउड का जो जोश जज्बा देखते हैं, तो वो सब चीज़ें भूल जाती हैं। और यकीन करें कि किसी किस्म का प्रेशर नहीं रहता, वो मोटिवेशनल लेवल इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि आपका टोटल फोकस अपनी गेम पे होता है। बिल्कुल सही। कोई एक जज्बाती, बहुत सारे लम्हात होंगे, कोई ऐसा जज्बाती लम्हा हो जिसमें कोई बहुत किसी ने इंस्पिरेशनल या इमोशनल बात किसी फैन ने की हो, क्योंकि मैं भी बहुत सारी दुआएं कर रही होती है। क्रिकेट की बात करें तो एवरीबडी इज इन लव विद क्रिकेट, तो कोई ऐसा लम्हा जो आपको याद आता हो? देखें, इस लिहाज से मैं आई ऑलवेज यूज टू सी कि मैं देखता था कि ओलंपिक्स में जब कोई गोल्ड मेडल जीतता है तो उसके मुल्क का तराना बजता है और उसके मुल्क का झंडा ऊपर जाता है। तो जब मेरा टेस्ट डेब्यू हुआ जिम्बाब्वे में, तो जब मुझे टेस्ट कैप मिली और फिर पाकिस्तान का तराना, और वो तो वो दैट वॉज द मोस्ट इमोशनल सीन ऑफ माई क्रिकेट कैरियर, के मतलब वो मुझे याद है। और माँ की दुआ के हवाले से कि मुझे हमेशा, मैं अल्लाह का शुक्र है वो सेहत याब है, और उनसे हमेशा दुआ लेता हूँ, और मैच पे जाने से पहले, किसी सफर पे जाने से पहले मैं उनसे दुआ लेता हूँ। और कभी मेरे से कभी फोन ना हो सके तो मैं परेशान हो जाता हूँ, पता नहीं आज क्या होगा। अच्छा, लेकिन ऑब्वियसली वो तो बगैर फोन के भी वो दुआ तो करती हैं, लेकिन एक इंटरनल फीलिंग ऐसी होती है कि माँ की दुआ जरूर है। बिल्कुल, माँ की तो दुआ ऐसी बिल्कुल एक क्लैप जरूर होनी चाहिए, क्योंकि ये उन तमाम माओ के लिए खास तौर से, माँ का तो कोई सब्स्टिट्यूट हो ही नहीं सकता। तो डेब्यू परफॉर्मेंस आज एक विकेट साथ में ली, वो किस तरीके से फिर लोगों ने कंग्रेचुलेट किया? आपके फैंस तो थे ही थे, लेकिन अपनों की बात अगर करें, हु वाज द फर्स्ट वन जिसने आपको कंग्रेचुलेट किया? ऑब्वियसली मेरी फैमिली थी, मेरी वाइफ, मेरी मदर, मेरी बेटी, मुझे याद है कि शी वॉज जस्ट 8-9 मंथ्स ओल्ड, और उसने जस्ट जो है अभी बोलना हल्का हल्का शुरू किया था, और मैंने पहले दिन टेस्ट मैच में विकेट कोई नहीं ली। अच्छा। तो उसने मुझे बाबा कहा पहली दफा फोन पे, और वो मुझे इस तरह की इंटरनल से इस तरह की फीलिंग हुई, और मैं थोड़ा इमोशनल भी हुआ, और मेरा जज्बा और ज्यादा बढ़ गया।
और आई टुक 8 विकेट्स इन द टेस्ट मैच. क्या बात है, बाप बेटी का बड़ा खूबसूरत रिश्ता होता है. वो जो मोहब्बत है जो एक बाप बेटी से करता है उसका भी सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता, वाकई में. अच्छा जी शिजा, थोड़े रोल्स के बारे में आपकी हम बात करें. कोई ड्रीम रोल आपका है जो आप करना चाहोगी? रोल, ड्रीम रोल, कोई ऐसा कैरेक्टर जो आपका दिल में है? सुंदर, मैंने जब से स्टार्ट किया है ना तो मुझे हमेशा चैलेंजिंग रोल्स ही मिले हैं. ठीक है, मैंने ये प्रे किया कि मुझे भी कुछ सिद्धा रोल मिल जाए. मतलब मैंने मुझे कॉलेज में थिएटर जब किया तब उन्होंने कभी मासी बना दिया और वो उसकी ना मासियों की मेरे कैरेक्टर से टोटली ऑपोजिट. ऐसा आप भी है, मैं ना ताडा इश्तिहार पढ़िया सी इस तरह की टाइप. अच्छा, उसके साथ ही ना फिर मुझे दादी का रोल मिल गया, उसमें भी मैंने अवार्ड लिया. उसके बाद जब मैंने ड्रामा किया वो मैंने एक प्राइवेट प्रोडक्शन का किया अभी तक ऑनलाइन, उसमें मुझे सिखनी का कैरेक्टर दे दिया. यानी चैलेंजिंग. मैं अपने करियर के स्टार्ट में ही वो कर रही हूँ जो एक्ट्रेसेस अपने करियर के 5-6 साल बाद करती हैं. यदि इन्होंने लहजा बदला मैं डर गई इनको क्या होगा, परेशान हो गए. इनको पानी पिलाएं, लेकिन अच्छी बात, आई लव द कॉन्फिडेंस इन यू. तो वेरिएशन लाना काम में कितना जरूरी है, थोड़ा सा प्रोजेक्ट्स के बारे में भी बताइए. प्रोजेक्ट्स अभी हाल ही में कुछ मैंने उससे पहले बता दिया, बार बार निकलूंगी लोगेंगे तो हस्बैंड हस्बैंड या फिर आप थोड़ा सरप्राइज. प्रोजेक्ट जो है वो भी हमारे कुछ चल रहे हैं. वेरिएशन के बारे में बताएंगे. वेरिएशन मैंने कुछ इस तरह की कि स्टार्ट जब नाथ से लिया था तो एक आपसे तो मेरी बहुत पुरानी एसोसिएशन भी है तो वो सिर्फ पुस्तक महदूद थी. बट अभी रिसेंटली 2018 और 2019 में मैंने फिर वो वेरी हैप्पी कि इसी शो से मैं दोबारा बताना चाहूंगी, इसी शो से मैंने म्यूजिकल पहली परफॉर्मेंस अपनी की थी. फिर आहिस्ता आहिस्ता अब ये कि बहुत सारे ट्रैक्स मैंने बनाए हैं जो जल्दी लोग जो है स्क्रीन पे देखेंगे. ट्रिब्यूट दे रही हूँ, मुझे शौक था कि मैं नुसरत फतेह अली खान साहब गोड़ों में सर से बिल्कुल पूछूंगी कि मैंने उन दोनों हस्तियों की अगर ट्रिब्यूट में थोड़ी कोशिश की कि मैं उनको दे सकूं. तो कुछ लेजेंड के साथ ट्रिब्यूट है, कुछ बड़े सिंगर्स जो मेरे बड़े सीनियर हैं. सर की बात फॉलो करूंगी कि मेरी कोशिश होती है जो मेरे से सीनियर लोग हैं मैं उनसे सीखूं और वो जितनी उनकी दुआ सैज मुझे मिले तो वो फिर उसके साथ दुआएं बहुत मेरी जिंदगी में बैठे. बहुत मुझे लगता है जिंदगी नामुकम्मल है अगर आप दुआएं ना लें. और बड़े बदकिस्मत वो लोग होते हैं जो दुआएं ना लें. तो दूसरों की इज्जत करें ताकि आपको दिल से दुआएं मिले. जी वेलकम बैक वंस अगेन. व्हाट एन अमेजिंग परफॉर्मेंस इब्राहिम साहब ने ब्रेक पे जाने से पहले दी. वन ऑफ माय हम सब के बहुत ही फेवरेट मोटिवेशनल सॉन्ग्स है. हमेशा से शौक था बचपन से ही? नहीं, ये मेरे से सवाल कर रहे आप. देखिए एक मेरे चाहने वाले थे, उन्होंने बेटा बना लिया था मुझे और उनका नाम था सरदार मोहम्मद अकरम खान. हजारे से ताल्लुक था, सदर अयूब के भाई. तो उन्होंने मेरे कान में सबसे पहले ये कहा कि बेटा तुम इतनी उम्र नहीं हो, तुम्हारी आवाज जो है वो मोहम्मद रफी से बहुत मिलती है और मर्दाना आवाज है, तो तुम अगर कौमी नगमे गाओगे तो बेटा बहुत जचोगे. अच्छा अच्छा, वो खुदा की कुदरत, वो जमाना भी ऐसा था तो वो मेरे जहन में बैठ गई और बस फिर उन्होंने मेरे इस मामले में बहुत ही हिम्मत बढ़ाई. इनकरेजमेंट. बस ऐसा हुआ कि फिर कुदरत की तरफ से मेरा ख्याल 2500-3000 गीत गजलें नगमे गाए हैं, लेकिन मेरी पहचान ये बनी. बिल्कुल सही, अनडाउटेडली. आपके फेवरेट कंपोजर कौन से रहे? मेरे माशाल्लाह सुहेल साहब, सुहेल राणा साहब, करीम शाहबुद्दीन साहब, यहाँ पर खलील अहमद साहब, वो अख्तर हुसैन अखिया साहब, नाशा साहब और बदमी साहब, बहुत लोग. मतलब मेरा ख्याल है 2-4 बच्चे सबके साथ. ह्यूज नेम, बिल्कुल सही. और बहुत प्यार दिया, बहुत अनडाउटेडली. देन आपकी भी अगर हम बात करें, कौन सी ऐसी ड्रीम टीम रही कि जिसके साथ काम करके बहुत मजा आया? ऑब्वियसली आपने सबके साथ काम किया. सबके साथ काम किया, मुझे बहुत अच्छे लगे सर. हमें, मुझे यावर रहा था, बहुत अच्छे लगते थे उनके साथ. मैंने बहुत काम, वो वैसे बहुत प्यारे इंसान, बहुत नाइस आदमी और नरनेड आदमी थे. और मोहसिन अली साहब, अल्लाह ने गरी के रहमत करे, वो बहुत बड़े डायरेक्टर और बहुत बड़े प्यारे इंसान. जलाली साहब ने चूंकि मुझे इंट्रोड्यूस करवाया था तो उनका भी बहुत बड़ा नाम है. और
फिल्मों में मुझे परवेज मलिक साहब बहुत ज्यादा पसंद थे, अली सुफियान आफाकी साहब बहुत ज्यादा पसंद थे, बड़े बड़े लोगों के साथ काम किया। एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा? किसका फिल्म का एक्सपीरियंस? फिल्म का एक्सपीरियंस अच्छा था, बस मुसीबत ये हुई थी कि जब फिल्में, क्योंकि कहानियां फिल्मों की जरा थोड़ी सी मोनोटोनस होती थी, एक तरह की कहानियां होती थी, तो जब फिल्में मुझे ऑफर हुई, 7-8 फिल्में मैंने की, उसके बाद जो बाद में फिल्म मुझे ऑफर हुई तो मैंने कहा ये तो वही पहली कहानी है, फिर लिया। मैंने जी हम क्या करें, मैंने कहा आपके पास कहानियां खत्म हो गई हैं। तो किताब तो बहुत उम्दा काम हो रहा है, अब फिर शुरू हो रहा है। अभी मुझे 4-5 ऑफर हैं फिल्मों की, मैं पढ़ रहा हूँ, मैं बगैर पढ़े देखे मैं नहीं करता काम। कितना टाइम लगाते हैं स्क्रिप्ट के ऊपर? जल्दी पढ़ता हूँ, अगर मुझे इंटरेस्ट डेवलप हो गया तो फिर तो मैं खत्म किए बगैर छोड़ता ही नहीं उसको, लेकिन अगर इंटरेस्ट नहीं आया 2-3 पेज पढ़ के तो मैं वहीं समझ जाता हूँ कि नहीं ये मेरा इज नॉट माय कप ऑफ टी, तो मैं वो वापस कर देता हूँ। और अक्सर ऐसा होता है कि 10 में से 9 मैं वापस करता हूँ, एक प्ले या एक फिल्म में ले लेता हूँ। अच्छा, पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आपने एक लॉन्ग प्ले किया सिरमन, वो एक्सपीरियंस कैसा रहा? बहुत अच्छा था, वो कमाल का कैरेक्टर था। वो ये था कि वो खावर साहब ने किया था, अयूब खावर साहब, और खावर साहब मेरे कराची के दोस्त है, चमन में वो जलाजी साहब के असिस्टेंट भी रह चुके हैं। तो जब मैं यहाँ आया तो उनको पता चला, वो सीधे मेरे पास आया और कहा यार मैं वो करना चाह रहा हूँ, वो अवार्ड विनिंग नावल था खतीजा मस्तूर का, और कहा कि इस मैंने आप ही को लेना। तो मैं बीमार था उस दिन, तो आज तो मैंने कहा मुझे बुखार है, और डॉक्टर ने मुझे मना किया मैं कुछ दिन काम नहीं कर सकता, कहने लगा यार मैं रुक जाऊंगा तुम्हारे बगैर मैं नहीं करूँ। उन्होंने गुलजार साहब से बात की, गुलजार साहब की वो पेन फ्रेंड, गुलजार साहब ने पूछा कि दीनू कौन बन रहा है इसमें तुम्हारे? उसने कहा दीनू में अनवर को बना, तो गुलजार साहब का बड़ा नाम, उन्होंने कहा अनवर ही को बना ना, वही जचेगा इसका। तो जिनाचे वो मैंने किया, वो पूर्वी जबान में था, बहुत दिल्ली के देहात के ऊपर था, तो बड़ा हिट हुआ और शायद मैं नॉमिनेट भी हुआ था उस फिल्म में काम कर। बिल्कुल सही एजाज, हिट होने का कोई फिक्स फॉर्मूला है? मेहनत तो हर कोई करता है, स्पोर्ट्स की बात करें, क्रिकेट की बात करें, तो कोई फिक्स फॉर्मूला आपने देखा है कि हो कि भाई आप एकदम से क्लिक कर जाओ? देखें, इसके पीछे बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा हार्डवर्क होता है और अल्लाह ताला हार्डवर्क का सिला जरूर देता है। जब इंसान मेहनत करता है तो इंसान के वहमो गुमान में भी नहीं होता उसको किस तरीके से और कहां कहां से इज्जत मिलती है, उसको दौलत और शोहरत मिलती है। तो मेहनत ही मेन मोटिवेशनल एक चीज होती है, और इंसान का ईमान भी ये होना चाहिए हम लोगों का कि मेहनत का सिला जरूर मिलता है। अनडाउटेडली, एंड टू बी एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम, लक भी काउंट करती है आपके ख्याल में? सब मेरा ख्याल है कि मेहनत इंसान करे तो किस्मत भी आपका साथ देती है। बिल्कुल सही, तो अच्छी बात, बिल्कुल इस तरह की आपकी, मेरी तो हमेशा से ये सोच रही है कि मैंने अगर मेहनत की है, मैं 18-19 साल हो गया मुझे क्रिकेट सीजन खेलते हुए, क्रिकेट खेलते हुए 2001 में स्टार्ट किया था PIA से, तो हमेशा जिस चीज में मैंने मेहनत की है उसका मुझे रिवॉर्ड जरूर मिला, वेरी नाइस, चाहे वो पाकिस्तान खेलने से मिला है या बेस्ट बॉलर होने के। अभी रिसेंटली मैं पिछले 2 साल से पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट का टॉप विकेट टेकर हूँ, तो मैंने पिछले साल मैं अमेरिका गया था, मैंने इतनी मेहनत की और मैं आके खेला और मुझे 497 विकेट पे था मैं फर्स्ट क्लास क्रिकेट में, तो मेरा ये गोल था कि मैंने 500 विकेटें अचीव करनी है एट द स्टार्ट ऑफ माई कैरियर। तो मैंने ये सीजन इसलिए सोच के खेला कि मैंने वो 500 विकेटें अचीव करनी है, मैंने इतनी मेहनत की, मैंने पहले 2 ओवर्स के अंदर 4 विकेटें ली और मेरी 500 विकेटें होगी, और अभी मैंने इस दफा टॉप किया 556 विकेट। और उसके रिवॉर्ड के तौर पे पिछले साल भी मैं टॉप विकेट टेकर बना था, PCB ने बेस्ट डोमेस्टिक बॉलर का अवार्ड भी दिया, तो मैं PSL की टीम में भी इस दफा लाहौर कैलेंडर में शामिल। बिल्कुल सही। अच्छा, एक सवाल जरूर, बिकॉज क्रिकेट के मामले में सारे बड़े जज्बाती और इमोशनल होते हैं, टीम्स के हवाले से भी और इंडिविजुअली भी, जो फैंस आपके होते हैं बड़ी एक्सपेक्टेशंस आपकी होती हैं उनकी आपके साथ, तो अगर अच्छी परफॉर्मेंस हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ना खुदा ना खास्ता किसी इंडिविजुअल प्लेयर की परफॉर्मेंस अच्छी है तो फिर मायूसी भी बड़ी होती है फैंस को, वो जो तनकीद है, वो जो क्रिटिसिज्म है, फिर वो उसका सामना आप कैसे करते हैं? देखें, वो दैट इज टोटली मतलब अंडरस्टैंडेबल, एनालिस्ट भी बन जाता है फिर अपनी तरफ से कि आपको ये करना चाहिए था ये नहीं हुआ, तो वो फिर कैसे आप हैंडल करते हैं? देखें, वो इमोशंस इन्वॉल्व होती हैं सबकी ना, तो जब आपको इतनी तारीफ मिलती है, आपकी सब इतना अप्रिशिएट करते हैं, तो ऑब्वियसली अगर आप कुछ बुरा करेंगे या कोई अगर हर्ट होगा आपकी वजह से तो वो नेगेटिव कमेंट्स भी आएंगे, तो एज अ प्लेयर एज अ इंडिविजुअल हमें
वो जो है सब कोप करना चाहिए और मैं उसको पॉजिटिवली लेता हूँ. बिल्कुल सही, ये आई थिंक दैट्स द की. बिल्कुल सही. अच्छा जी, अब अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे. आपको तो बिल्कुल मालूम नहीं होगा कि क्या होने वाला है, लेकिन अगेन आपको बताती चलूं, ये कार्ड्स मेरे पास हैं, जवाबात भी मेरे पास होंगे. कुछ पहेलियां, ये कुछ फैमिली एक्टिविटीज है जो हम खासतौर पर वीकेंड्स के ऊपर है, जो हम बचपन में भी, इवन अभी भी मैं अपनी बेटी के साथ ये कुछ खेल रही होती हूँ. तो जवाबात मेरे पास होंगे, हिंट्स मैं आपको दूंगी. सो रेडी है, ओपन राउंड है, जिसको जवाब आएगा. चले जी एंड स्टार्ट. पहली पहेली, मुझे खिलाओ तो मैं जिंदा रहूंगी, लेकिन पानी पिलाओगे तो मैं मर जाऊंगी. मुझे खिलाओ तो मैं जिंदा रहूंगी, लेकिन पानी पिलाओ तो मैं मर जाऊंगी. वेरी इजी. इस वक्त थी सेट पे मौजूद वो चीज, अभी तो नहीं है, लेकिन उसके बगैर गुजारा नहीं है. आज बिल्कुल थी. मेरा हिंट अच्छा था ना, इधर पॉइंट मुझे भी मिलना चाहिए. अच्छा जी, ओके जी, अगली पहेली. देखकर इसका कमाल, इसका हुनर, बादशाहों का भी सर झुक जाता है. देखकर इसका कमाल, इसका हुनर, बादशाहों का सर भी झुक जाता है. अगर आपको जवाब आ गया तो बेशक होल्ड कर लीजिए, ताकि जरा मैं चाह रही हूँ बाकियों को भी मौका दे दिया जाए. मुझे लग रहा है आप पहुंच रहे हैं. अच्छा जी, दोबारा बोलू, आप बताइए. देखकर इसका कमाल, इसका हुनर, बादशाहों का भी सर झुक जाता है. आप भी जाते होंगे, मतलब उसके पास जाना जरूरी है, यानी ये एक प्रोफेशन है. जी जी जी, जब आप बाल करता अच्छा कि वैसे इब्राहिम साहब का नंबर बनता है, लेकिन आपको भी मिलता है क्योंकि वो एक्सप्लेन करे थे. एक्सेलेंट, बिल्कुल सही. अच्छा जी, अगली पहेली. ओके, वो क्या है, ये आप दोनों लड़कियों के लिए, वो क्या है जिसे औरत खाती भी है और पहनती भी है. यानी स्पेसिफिकली सिर्फ औरत नहीं खाती है, वो तो कोई भी खा लेता है, लेकिन चूंकि फिर पहनने से भी ताल्लुक है, तो इसलिए वो क्या है जिसे औरत खाती भी है और पहनती भी है, यानी एक ज्वेलरी आइटम भी है, वो खाने का भी है, लंबी सी है, खाने में खास तौर पे पहनती है, यानी पुलाव बनाने में बहुत जरूरी होती है. अब मैं और क्या बोलूँ इतनी घरेलू बातें. जी बताएं. फाइव फोर, ये मैं इन अंदर साहब को मैं दिखाती हूँ, जरा थोड़ा जरा मुझे समझ पहचान लिया आपने. जी चले जी, अब आप, यू आर द कैप्टन ऑफ द शिप. पहनती भी है, कोई हिंट दे दे. और खाती भी तीखी है. तीखी है, तीखी तीखी तीखी, दांत दांत के दर्द में. हाँ बिल्कुल, लॉन्ग. बिल्कुल अच्छी थी, वैसे जवाब देर से दिया, लेकिन आसान का लश्कर. लॉन्ग तो मैं लाती हूँ. अच्छा जी, ये राउंड भी अपने खत्म को पहुंचे, और इस राउंड के विनर भी मेरे ख्याल में अनवर साहब है. ये वेरी गुड. अच्छा जी, इसी के साथ हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे मजीद और बहुत सारी बातें. जी वेलकम बैक वंस अगेन. ब्रांच एट होम में हमारे स्पेशल गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, और लास्ट सेगमेंट है, और इसमें टीम्स की सूरत में हम काम करेंगे. इब्राहिम साहब जज होंगे इसमें. अच्छा जी, सिलसिला कुछ यूं है, एक क्लिप आपको दिखाया जाएगा. क्लिप के अंदर आपने देखा कि क्या बातचीत हुई. आप सबके लिए, एक्टर्स के लिए तो बहुत ईजी होना चाहिए, आपने डबिंग उस पर करनी है. तो टीम्स बना लेते हैं. अनवर साहब आपके साथ, आप चाहते हैं कि जमीना हो जाए, जमीना हो जाए और शिजा और एजाज हो जाए. चले जी, ठीक नहीं, आप दोनों डबिंग करनी है, ठीक है. पहले आप देख लें, सीन ए देख लें पहले क्लिप, उसके बाद वापस आते हैं, फिर बात करते हैं. जी क्लिप दिखाइएगा आप. कल मौसम बहुत खराब है, तो तुम पानी साफ करके पिया करो, पेट खराब हो जाए. तुम मुझे क्या समझते हो, मैंने भी साइंस पढ़ी हुई है, और मुझे पानी साफ करने के बहुत से तरीके आते हैं. एक बताओ कोई. देखो, पहले तो मैं अच्छी तरह पानी को बॉईल कर लेती हूँ, उसके बाद उसे ठंडा करती हूँ, और उसके बाद उसे अच्छी तरह छान लेती हूँ. फिर उसमें क्लोरीन मिलाकर उसे फ्रिज में रख देती हूँ, और उसके बाद फ्रिज से ऑरेंज जूस निकाल के पी लेती हूँ. ये चीज लो, कर लो कल.
क्लिप आपने देख लिया, सो रेडी है? बिल्कुल। इसको आप इम्प्रोवाइज कर सकते हैं, लहजा बदल सकते हैं, जनरल बातचीत कर सकते हैं, कोई टॉपिक चुन लें जिसके ऊपर बात करनी है, या जस्ट गो विद द फ्लो, जो भी समझ में आएगा। चलिए बस ठीक है, बिल्कुल सही। एंड क्लिप दिखाइएगा अब। जी देखिए मेरी बात, आप कान खोल के सुन लें। अब आपका समय नहीं, वो दोबारा कर लें। अच्छा चले दोबारा, आपका अपने बाद में कोई मतलब मेरे में बोलूंगा कि मेरा बोलेंगे, तुम टेंशन ना लो। जी हम क्लिप दिखाएंगे अब। जी देखिए आप मेरी बात को जरा ध्यान से सुन लें। मैं आपकी बात ध्यान से सुन रही हूँ और बात सुनने के साथ साथ मैं आपको देख भी रही हूँ। आप आखिर मुझे क्या समझाना चाहते हैं? मैं क्या समझाऊँ आपको, आप तो समझदार है बहुत। अभी आप कह रहे थे कि पानी को उबाल कर पिया करें, और अभी आप कह रहे हैं कि पानी को नेस्ले की बोतल में डालकर पिया करें। ऐसा करती हूँ मैं, जूस पी लेती हूँ, क्योंकि पानी को पहले उबालूंगी, फिर उसके अंदर जो है कुछ जरासीम रह जाएंगे, मैं पी लूंगी तो बीमार हो जाऊंगी, फिर मैं आपको कैसे फेस करूंगी? लो। नहीं नेस्ले नहीं, नेस्ले नहीं लेना। चलो कुछ भी होता तो क्या हो गया। चलो तुम सिर्फ साफ पानी कह दो, मिनरल वाटर कह दो, ठीक है? ठीक शिजा, ये आपके लिए भी, ब्रांड का नाम नहीं लेना, किसी शख्स का भी नाम नहीं हमने लेना, ठीक है जी? जी मैं सोच रही हूँ कि स्क्रीन पे देखो, स्क्रीन पे, इधर नहीं देखना तुम्हें, ताकि पता चल जाए। स्क्रीन पे देखते हैं। जी जी हम अब क्लिप दिखाएंगे टीम ए के लिए। अब देखिए आप मेरी बात को जरा गौर से सुने। मैं आपकी बात को गौर से सुन रही हूँ, आप क्या समझते हैं? मुझे नजर नहीं आ रहा कि आप क्या कह रहे हैं। नहीं नहीं नजर तो आ रहा है, लेकिन बोल नहीं रही हूँ। मैं बोल रही हूँ, आपको सुनाई नहीं दे रहा। मुझे लगता है आप ऐनक लगा कर नहीं सुनते हैं, आप ऐनक लगाया करें उसके बाद सुना करें। ऐनक तो आपने लगा ली। नहीं ना, वो मैंने गलती से उठाकर लगा ली, क्योंकि मुझे नजर नहीं आ रहा था। लो हो गई। नॉट बैड। चले जी, नॉट बैड फॉर अ स्टार्ट। रवीना आपके लिए, हाँ चले जी। अच्छा जी, अब टीम डी आपको समझ आ गई। आपके लिए पहले डिफरेंट क्लिप होगा, हम पहले वो क्लिप देखेंगे, समझेंगे और फिर वापस आएंगे। जी दिखाएं क्लिप। मना भी करें ना तो आप बिल्कुल ना माने, उनके रोब में मत आए, बस उनको बताए भी नहीं और शादी कर लें। हाँ बताए भी ना और शादी कर दो जी, कोई हर्ष तो नहीं है? कोई हर्ष नहीं है? नहीं, अब वो इसलिए कि आनी बहुत अच्छी है, मगर उनका जो गुस्सा है ना वो जरा खराब है, और जब आता है ना तो मगर आप गुस्से की बिल्कुल परवाह ना करें। मैं समझती थी कि हर वक्त गाने सुनती रहती है, किताबें पढ़ती रहती है, तो खुद भी बहुत रोमांटिक होंगी, लेकिन वो बहुत बोर निकले। तो तुम उन्हें समझाओ ना। हमने तो बहुत समझाया है, हमने कहा आनी देखिए इतना। जी क्लिप आपने देख लिया जी, एंड इट्स गोइंग टू बी, आप परेशान क्यों हो रहे हैं? जैसे मैं परेशान हूं, क्यों दे दूंगी ना, आप उसके साथ बोल दीजिए। चलिए जस्ट गो विद द फ्लो एंड स्क्रीन की तरफ आपने देखना है, ठीक है जी? जब काजी वाजिद साहब बोलेंगे तो तब आपने डबिंग करनी है। एंड क्लिप दिखाइएगा आप। जी सुनिए, देखिए कल ना मुझे रिश्ते वाले बेचने आ रहे हैं। आप अच्छी तरह तैयार होके? बस मैं तैयार ही हूँ, लेकिन बस आपने ना उन्हें कंट्रोल कर लेना, हैंडल कर लीजिएगा। देखिए मैं इतनी तैयार हुई हूँ ना इतने अच्छे से। मुझे तो आपकी ज्यादा फिक्र है। ठीक है, आपको मेरी फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं, मैं इतनी अच्छी तैयार होती हूँ, बस आप संभाल लीजिएगा। संभाल लूंगा, लेकिन आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट की बात पे आना। देखिए आपने बस ना मेरी सारी झूठी तारीफें करनी है, ठीक है? मैं ये सारा खाना बना लूंगी और मैं इतना अच्छा अच्छा बनाती, लेकिन बस आपने ना मेरी झूठी तारीफें करनी है, क्योंकि बाद में आपको पता है कि मैं खाना नहीं बना सकती, लेकिन आपने झूठी तारीफें कर देनी है। उसके बाद शादी के बाद मैं खुद ही मैनेज कर लूंगी ना। कहीं शादी के बाद मैं खुद ही मैनेज कर लूंगी। चले जी, एक्सेलेंट, नॉट बैड। शिजा मैं चाहूंगी प्लीज आइएगा, जरा हमारी हेल्प कीजिएगा, कुछ गिफ्ट हैंपर्स है नाजरीन हमारे गेस्ट के लिए, एज अ टोकन ऑफ अप्रिसिएशन। सूफी सफोन का बहुत बहुत शुक्रिया, अनु साहब के लिए सूफी सफोन के गिफ्ट हैंपर्स, ये प्रहीम साहब के लिए सूफी सफोन के गिफ्ट हैंपर्स, ये एजाज के लिए सूफी सफोन के गिफ्ट हैंपर्स, थैंक यू सो मच। और ये आपके लिए सूफी के, और जर्मीना के लिए। और फिर मैं चाहूंगी कि आप इधर आइए,
थैंक यू सो मच. एंड टीम एक्स मार्केटिंग के अब कुछ गिफ्ट हैंपर्स हैं, मैं दो दो करके आपको पकड़ा रही हूँ. थैंक यू सो मच टीम एक्स मार्केटिंग. थैंक यू. एंड ये गिफ्ट हैंपर्स आपके लिए, एजाज के लिए, जमीना के लिए. एंड थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आप सबका. जी अनवर साहब जी, मैसेज कोई यंगस्टर्स के लिए? मैसेज ये है कि ये वतन हमें बहुत प्यारा है, हमारी जानों से, हमारी औलादों से ज्यादा हमें अपना वतन प्यारा है. हमें इस वतन की खिदमत करनी है, क्योंकि ये वतन हमें किसी ने गिफ्ट नहीं किया था. इसके लिए हमारे आबा अजदाद ने बड़ी कुर्बानियां दी थी. बड़ी कुर्बानियों के बाद हमें ये खिता मिला है जिसमें हम रह रहे हैं, सांस ले रहे हैं. तो सबसे पहले हमें मोहब्बत अपने वतन से करनी चाहिए, उसके बाद किसी और चीज से. वक्त आए तो मेरी तो शदीद ख्वाहिश है कि खुदा ना खास्ता कभी अगर मेरे मुल्क पे कोई किसी ने मैली आंख से देखा तो मैं अपने फौजियों से पहले मेरा सीना उनकी गोलियों का इस्तेमाल करूंगा. यही जज्बात हैं मेरे जो हमारे अनवर के हैं. और एक बात मैं जरूर कहूंगा अपने जूनियर्स को, अपने लोगों को, कि देखिए जिंदगी में याद रखे जो लोग लेना जानते हैं वो कभी कामयाब नहीं होते, जो देते हैं वो जाने के बाद भी याद रखा जाता है उनको. तो जिंदगी में दे के जाइए, अपने वतन को कुछ दे के जाइए, लेके ना जाइए. बहुत शुक्रिया. बिल्कुल सही. शिदा कोई यंगस्टर्स को मैसेज आप देना चाहें? हाँ जी, आप लोग भी यंगस्टर हैं तो इसलिए. यंगस्टर्स के लिए बस यही कि मैं सबसे पहले टैलेंट को बहुत सपोर्ट करती हूँ कि इफ़ यू हैव टैलेंट देन शो इट टू द वर्ल्ड. एंड सेकेंडली एक्टिंग या सिंगिंग किसी प्रोफेशन में कोई खराबी नहीं होती, सिर्फ लोगों को अपना माइंड सेट करने की ज़रूरत है, ब्रॉड करने की ज़रूरत है. और बस यंगस्टर्स को अपना टैलेंट शो करना चाहिए क्योंकि हम अलग हैं, क्योंकि हम हुनर वाले हैं. बिल्कुल सही जी आज़ाद. मैं यंगस्टर्स हैं उनके लिए पैगाम दूंगा कि मेहनत का सिला जरूर मिलता है और हमेशा मेहनत के साथ आप जो भी काम करेंगे अल्लाह ताला उसका रिवॉर्ड देगा. आप अपने बड़ों का अदब करें, अपने काम में जो आपका टैलेंट है उसको मेहनत के साथ पॉलिश करें और अल्लाह ताला आपको उसका रिवॉर्ड देगा. बिल्कुल सही. जमीना आपको मैसेज देना चाहिए? छोटी सी बात सबके लिए कि अल्लाह ताला फरमाता है इन्नमल अमालु बिलनियात. आप अपनी नियत को अच्छा कर लें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला रास्ते आपके लिए खुद ब खुद बेहतर करना चाहिए. बिल्कुल, अपनी नियत जो है सबसे पहले उसको अपने लिए और दूसरों के लिए अच्छा करें. आप किसी के लिए अच्छा सोचें, अल्लाह आपके लिए अच्छा. बेशक बेशक. थैंक यू सो मच. It was a pleasure having you all. एक बार इस शो के लिए क्लैप सुंदर के लिए हम सब टीम एफर्ट्स, टीम एफर्ट होती है मेरी टीम के लिए क्लैप है.